तो अज आपां कुछ देर गल्लां करांगे क्वालिटी रिसर्च पेपर राइटिंग बारे कि खोज की आ, खोज क्यों की जाए, खोज किवें की जाए, चंगा खोज पत्र किवें छपवाया जाए, किथे छपवाया जाए, छपाउण ना छपाउण नाल सानू की फायदा हुंदा, की नुकसान हुंदा, किवें आपां शुरू करिए। पंजाबी दे एक वड्डे राइटर दिलीप कौर टवाणा होए आ, बहुत उन्होंने नावल लिखे, कहानियां लिखिया, बहुत उन्होंने नाम सी सरवस्ती इनाम नाल सन्माने गए, फिर उन्होंने पद्म श्री भी प्राप्त होया। एक बार कोई उन्होंने बंदा कहिंदा कि भी जी तुसी नावल किवें लिखते हैं, तो कहिंदे हाथ नाल, कहिंदे नहीं नहीं मतलब लिखते किवें आ, मैं भी लिखना सीखना चाहुंदे आ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਦਾਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਗੋਲ ਮਾਰਕੀਟ ਆ, ਉੱਥੇ ਨਾ ਇੱਕ ਸਟੇਸ਼ਨਰੀ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਆ, ਉੱਥੋਂ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਕਾਗਜ਼ ਲੈ ਲਓ ਅਤੇ ਇੱਕ ਪੈੱਨ ਲੈ ਲਓ ਅਤੇ ਲਿਖਣ ਲੱਗ ਪਓ। ਤੋ ਸੋ ਰਿਸਰਚ ਪੇਪਰ ਇੰਨੀ ਕੁ ਗੱਲ ਆ, ਇੱਕ ਕਾਗਜ਼ ਲੈ ਲਓ, ਇੱਕ ਪੈਨਸਿਲ ਲੈ ਲਓ, ਲਿਖਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਓ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਮੈਡਮ ਦਲੀਪ ਕੌਰ ਟਵਾਣਾ ਨੇ ਕਹੀ, ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਵਿਚਕਾਰ ਨਹੀਂ ਆ, ਕਈ ਵਾਰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਲਿਖਣਾ ਸਿੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਹਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਉਡਾਇਆ। ਅਸਲ ਗੱਲ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਆ ਕਿ ਇਸ ਗੱਲ ਨਾਲ ਇਹ ਕਿ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਡਿਟਰਮੀਨੇਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ ਅੰਦਰ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਨਾਵਲ ਲਿਖਣਾ ਜਾਂ ਮੈਂ ਰਿਸਰਚ ਪੇਪਰ ਲਿਖਣਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ 'ਚ ਇਹ ਧਾਰਨਾ ਆ ਗਈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖ ਵੀ ਲਵੋਗੇ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਤਿਆਰੀ ਵੀ ਕਰ ਲਓਗੇ। ਉਹ ਤਿਆਰੀ ਕੀ ਕਰਨੀ ਆ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਹ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਗਿਆਨ ਦਾ ਜਾਂ ਸਿੱਖਿਆ ਦਾ ਜਾਂ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤਿੰਨ ਉਹਦੇ ਆਧਾਰ ਨੇ। ਪਹਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਆ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ, ਸੂਚਨਾ, ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਸੂਚਨਾ, ਸਿਰਫ ਸੂਚਨਾ ਜਾਣਕਾਰੀ। ਜਦੋਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਅਗਲਾ ਪੜਾਅ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਦੂਜਾ ਪੜਾਅ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦਾ ਨੌਲੇਜ ਦਾ, ਨੌਲੇਜ ਗਿਆਨ, ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਅਗਲਾ ਪੜਾਅ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਵਿਜ਼ਡਮ, ਬੁੱਧੀਮਤਾ, ਅਕਲ। ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇ ਸਕਦੇ, ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਨਰੋਲ ਉਹ ਮਿਹਨਤ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਨੀ ਤੁਸੀਂ ਮਿਹਨਤ ਕਰੋਗੇ ਓਨੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਵਧੇਰੇ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਜੂਗੀ, ਜਿੰਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਾਧਨ ਆ ਓਨੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਵਧੇਰੇ ਮਿਲ ਜੂਗੀ। ਦੂਸਰਾ ਜਿਹੜਾ ਪੜਾਅ ਹੈਗਾ ਉਹ ਹੈਗਾ ਨੌਲੇਜ ਦਾ। ਗਿਆਨ ਦੇ ਲਈ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਸਕੂਲ, ਕਾਲਜ, ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਜਾਣਾ ਪਵੇਗਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਫਰਟ ਪਾਉਣੀ ਪਊਗੀ, ਮਸ਼ੱਕਤ ਕਰਨੀ ਪਊਗੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਈ ਸੋਰਸ ਹੋਣ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਸਰੋਤ ਹੋਣ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਗਿਆਨ ਵੀ ਆ ਜੂਗਾ। ਜਿਹੜਾ ਵਿਜ਼ਡਮ ਹੈਗੀ ਆ ਇਹ ਤਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕੁਦਰਤੀ ਦਾਤ ਆ, ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ, ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਆ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਪੱਕੀ ਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਵਿਜ਼ਡਮ ਤਾਂ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰੂਗੀ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਆ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਨੌਲੇਜ ਹੈਗੀ ਆ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸੂਚਨਾ ਹੈਗੀ ਆ, ਗਿਆਨ ਹੈਗਾ, ਤਾਂ ਹੀ ਤੁਹਾਡੀ ਅਕਲ ਕੰਮ ਕਰੂਗੀ। ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਅਕਲ ਹੋਵੇ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸੂਚਨਾ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਾਧਨ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਗਿਆਨ ਨਹੀਂ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਅਕਲ, ਜੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਪਿੰਡ ਦੀ ਸੱਥ 'ਚ, ਜੇ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਮੁਹੱਲੇ ਤੱਕ ਸੀਮਤ ਹੋ ਕੇ ਰਹਿ ਜੂਗੀ। ਉਹ ਦੇਸ਼ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਹੀ ਫੈਲੂਗੀ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸੂਚਨਾ ਹੋਊਗੀ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੋਊਗੀ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਨੌਲੇਜ ਹੋਊਗੀ। ਇਹ ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ, ਅਕਲ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ, ਪਰ ਅਕਲ ਤੋਂ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਦੋਨੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ। ਅਕਲ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਸ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਤੁਸੀਂ IQ ਨਹੀਂ ਵਧਾ ਸਕਦੇ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸੂਚਨਾ ਨਾਲ ਮਾਲੋ ਮਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਨੌਲੇਜ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਆਪਦੀ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਨੌਲੇਜ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੀ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਸੂਚਨਾ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਬੜਾ ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਰਿਸਰਚ ਆ ਉਹ ਇਹ ਸਮਝਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਕਿ ਰਿਸਰਚ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਵੱਡੀਆਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ, ਵੱਡੇ ਅਦਾਰੇ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਕਾਲਜ ਆ ਉਹ ਰਿਸਰਚ ਦਾ ਕੇਂਦਰ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦਾ, ਕਾਲਜ 'ਚ ਰਿਸਰਚ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਪਰ ਜਿਹੜੇ
पिछले कुछ समय तो यह रुझान बदलिया, खास करके जिहड़ी नैशनल एजुकेशन पॉलिसी आ, न्यू एजुकेशन पॉलिसी आ, वह ये कहती है कि जिहड़ी नॉलेज क्रिएट करन दा काम आ वह केवल यूनिवर्सिटियां दा काम नहीं, वह कालजां दा भी काम आ। कालजां ने सिर्फ नॉलेज डिसेमीनेट ही नहीं करनी, सिर्फ थल्ले ही नहीं भेजनी, सगों उन्होंने खुद नॉलेज क्रिएट भी करनी। तो कॉलेजों उपर यह एक वड्डी जिम्मेवारी आ गई आ कि हुण कॉलेजों के जिहड़े अध्यापक आ वो तुहानू पता है कि PhD दे गाइड भी बन सकते आ, तुहाडे प्रदीप सिंह कौड़ा जी कुछ विद्यार्थियों के गाइड ने। तो हुण तुसी जिहड़े हैगे आ उहदे विच इह कि जिहड़ी तुहाडी प्रमोशन होनी आ, चाहे इस इंस्टीट्यूट च होवे चाहे तुसी कल नू किसी होर इंस्टीट्यूट च चले जाओ, उस दे लई ये जरूरी आ कि तुहाडे रिसर्च पेपर किन्ने ने, तुहाडे खुद की खोज MPhil है जां PhD नहीं, उन्हां सारियां चीज़ां दा तुहाडी तरक्की दे विच भी, तुहाडे इंक्रीमेंट्स दे विच भी, ते तुहाडे अगे वधन दे विच भी आ। जरूरी नहीं कि तुसी इक्को इंस्टीट्यूट दे विच्चों ही सारी उम्र सर्विस करनी आ, बड़े वारी तुहानूं नवें थावां ते भी जाणा पैंदा है। तां जिहड़ा तुहाडा ये जे तुहाडे कोले अपना रिसर्च क्रेडेंशियल है, तुहाडा अपने पल्ले आ, तां उह तुहाडे नाल जाणा है, उह बड़ा हुण जरूरी है। छोटी जी गल कि खोज रिसर्च ते एक इनवेंशन इजाद, इहदे विच की फर्क हुंदा है? तो यह एवें जिहदा चुटकला घसिया पिटिया कि रिसर्च वह होंदी है, खोज वह होंदी है कि जिहड़ी चीज़ पहले ही मौजूद होवे पर उन्हों तुसी लब लो, पहला मौजूद आ पर उन्हों लब लो। जिहड़ी इनवेंशन होंदी आ कोई एहो जी चीज़ कि जिहड़ी पहला मौजूद नहीं, तो उन्हों तुसी उस नूं तुसी बनाउणा है। तो आम करके दे लिए एक चुटकला सुनाया जाता, वो तुहाडे नाल सांझा कर दिंदे आ कि मुंडा कुड़ी नूं जां कुड़ी मुंडे नूं लभदी आ, पहला ही इस संसार च हुंदा है, उहदी सर्च करदा है, पर जद उहनां दा परिवार वस जांदा, उहनां दे बच्चा पैदा हो जांदा, इनवेंशन हो जांदी आ, नवीं चीज़ हुंदी, उह पहला संसार च नहीं हुंदी, उस तों बाद आउंदी आ। ये दोनों चीज़ां जिहड़ियां बड़ियां जरूरी आ, अज जिहड़े असीं सुख भोग रहे आ उह सारे दे सारे खोजियां दी बदौलत आ, वह सारे काढ़ुआं दी आजादकारां दी इनवेंटरां दी बदौलत आ। कि जे असी माइक दे विच बोल रहे हां तां इहदी भी किसी ने काढ़ कढ़ी, जे असी मोबाइल दे विच किसी नाल फोन ते गल करदे हां उह वी किसी ने काढ़ कढ़ी। साडी समाज दी इक वड्डी जिहड़ी जिहनूं कह सकदे हां समस्या है, उह इह कि असी सब तो वध पूजदे हां धार्मिक गुरुआं नूं, बाबिआं नूं। वह बाबे नहीं कि जेडे हो गुजरे, वह बाबे जेडे उत्थे डेरा बना के बैठे, उत्थे डेरा बना के बैठे, जां तां असीं उन्हां नूं पूजदे। जे उन्हां नूं नहीं पूजदे तां दूजे पद्धर ते असीं फिर पूजदे हां, किन्हां नूं पूजदे हां? दूजे पद्धर ते असीं वड्डी पद्धर ते पूजदे हां सियासतदानां नूं, इह MLA आ, इह मंत्री आ, इह आ। तीजी पद्धर ते असीं पूजदे हां कि जिहदे पल्ले चार पैसे हैगे आ। असीं अपने कलाकारां नूं भी थोड़ा बहुता माण सत्कार दे दिंदे आ, पर जिहड़े साडे खोजी ने, जिहड़े साडे साइंसदान ने, जिहड़े साडे विज्ञानी ने, जिहड़े बंदे खोज करदे आ, उहनां नूं असीं बहुत घट उहनां वल ध्यान दिंदे। इसे लई साडा खोज वल साडा कह सकदे आ कि असीं पिछे ही आ, जिन्नी साडी आबादी आ उहदे मुकाबले जे असीं कढीए कि साडे नोबल प्राइज विनर किन्ने आ, तां बहुत घट निकलदे आ। पर आपां अज जिहड़ी गल करनी है कि असी खोज दे रास्ते ते किवें तुर सकदे हां, तां खोज है की? जे आपां शब्द देखिए तां रिसर्च, तां सर्च की आ? लभना, खोजना, पालना। ते रिसर्च की आ? कि किसे चीज नूं वार वार खोजना, वार वार लभना, वार वार पालना। ते वार वार पालन दे लई एक निश्चित विधि है, वह विधि है जी रिसर्च मैथडोलॉजी। तुहाडे घरे तुसी घरों नूं आउण नूं तुरदे आ तां तुहानूं अचानक याद आउंदा है कि मैं स्कूटर ते जाणा, स्कूटर दी चाबी कित्थे? आम करके चाबी एक निश्चित थां ते पई हुंदी है, तुसी उत्थों उत्थों चक लैंदे। जे उत्थे चाबी ना होवे, चाबी तां हैगी आ घर च ही आ चाबी, पर जे उत्थे चाबी नहीं तां तुसी चाबी नूं लभणा है।
ਤੇ ਚਾਬੀ ਨੂੰ ਫਿਰ ਲੱਭਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਕੀ ਹੈ? ਚਾਬੀ ਨੂੰ ਲੱਭਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਆਮ ਜੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸਰਾਣੇ ਰੱਖੀ ਹੋਊਗੀ, ਦਰਾਜ਼ 'ਚ ਰੱਖੀ ਹੋਊਗੀ, ਹੈਂਗ 'ਤੇ ਟੰਗੀ ਹੋਊਗੀ, ਵਿੱਚ ਹੀ ਗੱਡੀ ਦੇ ਹੋਊਗੀ, ਪਰ ਇਹ ਜੇ ਚਾਰ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਫਿਰ ਕੀ ਹੈ? ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਰੀਸਰਚ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇੱਕ ਪਾਸਿਓਂ ਲੱਗਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਰਾ ਘਰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਛਾਣਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਘਰ ਘਰ ਛਾਣਨਾ ਹੈ, ਇਹੀ ਰਿਸਰਚ ਮੈਥਡ। ਇਹ ਰਿਸਰਚ ਮੈਥਡ ਦਾ ਆਰੰਭ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਵਾਰ ਵਾਰ ਕਰਨਾ, ਮੁੜ ਮੁੜ ਕਰਨਾ, ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਕਰੀ ਜਾਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਧਿਆਨ ਲਾਉਣਾ। ਇੰਡੀਅਨ ਫਿਲੋਸਫੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧਿਆਨ ਦੀ ਬੜੀ ਮਹੱਤਤਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਧਿਆਨ ਲਾਉਣਾ। ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਵਾਰ ਵਾਰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਰੀਸਰਚ ਸਰਚ ਲੱਭਣਾ, ਰੀਸਰਚ ਵਾਰ ਵਾਰ ਲੱਭਣਾ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਰੂਪ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਖੋਜੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਜਾਣਨ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਆ। ਹੁਣ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਇਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵਿਧੀ ਆ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਸਿੱਖੀ ਜਾਵੇ, ਇਹਦੀ ਵਿਧੀ ਕੀ ਹੈ? ਜਿਹੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਐਮ ਫਿਲ ਕੀਤੀ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਪੀ ਐਚ ਡੀ ਕੀਤੀ ਆ, ਉਹ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਪੇਪਰ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੋਇਆ ਰਿਸਰਚ ਮੈਥਡੋਲੋਜੀ ਦਾ, ਤਾਂ ਰਿਸਰਚ ਮੈਥਡੋਲੋਜੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪੜਾਅ ਨੇ ਜਾਂ ਰਿਸਰਚ ਮੈਥਡੋਲੋਜੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਢੰਗ ਆ ਉਹ ਮੋਟੇ ਜਿਹੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵਿਸ਼ਾ ਚੁਣਨਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਵਿਸ਼ੇ 'ਤੇ ਖੋਜ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਜਿਸ ਉਮਰ ਦੇ ਪੜਾਅ 'ਤੇ ਆ ਅਤੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਨੌਕਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਨਿਸ਼ਚੇ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਆਰਟਸ ਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸੋਸ਼ਲ ਸਾਇੰਸਿਸ ਦਾ, ਉਹ ਸੋਸ਼ਲ ਸਾਇੰਸਿਸ 'ਚ ਰਿਸਰਚ ਕਰੂਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਆਰਟਸ ਦਾ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦਾ ਲੈਂਗੁਏਜ 'ਚ ਕਰੂਗਾ, ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਕਰੂਗਾ, ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕਰੂਗਾ, ਇਕਨੋਮਿਕਸ ਵਾਲਾ ਇਕਨੋਮਿਕਸ 'ਚ ਕਰੂਗਾ, ਹਿਸਟਰੀ ਵਾਲਾ ਹਿਸਟਰੀ 'ਚ ਕਰੂਗਾ। ਇਹ ਵੱਡਾ ਖੇਤਰ ਆ, ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਪੇਪਰ ਲਿਖਣਾ ਉਹ ਕਿਹਦੇ 'ਤੇ ਲਿਖਣਾ, ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਖੋਜ ਕਰਨੀ ਉਹ ਕਿਹੜੇ 'ਤੇ ਖੋਜ ਕਰਨੀ ਹੈ? ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪਹਿਲੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਆਉਂਦੀ ਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ ਤਾਂ ਕਰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਖੋਜੀ ਬਣੀਏ, ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ ਤਾਂ ਕਰਦਾ ਅਸੀਂ ਐਮ ਫਿਲ ਪੀ ਐਚ ਡੀ ਕਰੀਏ, ਜੀ ਤਾਂ ਕਰਦਾ ਰਿਸਰਚ ਪੇਪਰ ਲਿਖੀਏ, ਪਰ ਲਿਖੀਏ ਕਾਹਦੇ 'ਤੇ? ਕਾਹਦੇ 'ਤੇ ਲਿਖੀਏ? ਸਮੱਸਿਆ ਆ ਗਈ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹੀਏ ਕਿ ਬਈ ਮੈਂ ਜੀ ਖੋਜ ਕਰਨੀ ਆ, ਕਾਹਦੇ 'ਤੇ ਕਰਨੀ ਆ? ਜਿਹਦੇ 'ਤੇ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰਾ ਦੇ। ਇੱਥੋਂ ਸਾਫ਼ ਜ਼ਾਹਰ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਬੱਚਾ ਡਿਗਰੀ ਲੈਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਖੋਜ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਉਹ ਡਿਗਰੀ ਲੈਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਖੋਜ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਗਾ, ਉਹਦਾ ਮਨ ਖੋਜੀ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਮਨ ਡਿਗਰੀ 'ਤੇ ਆ ਕਿ ਡਿਗਰੀ ਮਿਲੂਗੀ, ਡਿਗਰੀ ਨਾਲ ਨੌਕਰੀ ਮਿਲੂਗੀ, ਡਿਗਰੀ ਮਿਲੂਗੀ, ਡਿਗਰੀ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨ ਹੋਊਗੀ, ਇਹ ਉਹਦੇ ਮਨ 'ਚ ਇਹ ਨਹੀਂ ਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕੋਈ ਖੋਜ ਕਰਨੀ। ਤਾਂ ਖੋਜ ਲਈ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਵੇਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਫਿਕਰ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਹਰ ਵੇਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਚੋਟਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਖੋਜ ਕਰਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਆ ਨਿਊਟਨ ਦੇ ਗ੍ਰੈਵਿਟੀ ਦੇ ਸਿਧਾਂਤ ਖੋਜਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਸੇਬ ਡਿੱਗਦੇ ਰਹੇ ਆ, ਬਾਅਦ 'ਚ ਵੀ ਸੇਬ ਡਿੱਗਦੇ ਰਹੇ, ਕਈਆਂ ਦੇ ਸਿਰ 'ਚ ਵੱਜੇ ਹੋਣੇ ਆ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਰੀਅਲ ਵੱਜਿਆ ਹੋਊਗਾ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਬਿੱਲ ਵੱਜਿਆ ਹੋਊਗਾ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੁਛ ਵੱਜਿਆ ਹੋਊਗਾ, ਪਰ ਨਿਊਟਨ ਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਇਹ ਕਿਉਂ ਥੱਲੇ ਨੂੰ ਆਇਆ, ਇਹ ਤਾਂ ਥੱਲੇ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਆ, ਇਹ ਤਾਂ ਗੱਲ ਨਿਬੜ ਜਾਣੀ ਸੀ ਕਿ ਹਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਥੱਲੇ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਆ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ? ਜਿਹੜਾ ਖੋਜੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਉਹਨੂੰ ਹਾਂਟ ਕਰੇ, ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਖੋਜ ਉਸ ਵਿਸ਼ੇ 'ਤੇ ਕਰੋ, ਪਹਿਲਾ ਨੁਕਤਾ ਆਪਣਾ, ਖੋਜ ਉਸ ਵਿਸ਼ੇ 'ਤੇ ਕਰੋ ਜਿਹੜੇ ਵਿਸ਼ੇ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸਮੱਸਿਆ ਲੱਗਦੀ। ਮੈਂ ਐਵੇਂ ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਦੀ ਉਦਾਹਰਣ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ, ਨਿੱਜੀ ਉਦਾਹਰਣ। ਕਿਸੇ ਸਮੇਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਗੀਤ ਬਨੇਰਿਆਂ 'ਤੇ ਵੱਜਦੇ ਆ, ਸਪੀਕਰਾਂ 'ਚ ਵੱਜਦੇ ਆ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਖੋਜ ਕਰਨੀ ਸੀ ਉਸ ਸਮੇਂ ਵੀ ਵੱਜਦੇ ਸੀਗੇ ਗੀਤ। ਉਸ ਸਮੇਂ ਗੁਰਸ਼ਰਨ ਭਾਅ ਜੀ ਇੱਕ ਨਾਟਕਕਾਰ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਗੰਦੇ ਗੀਤ ਨੇ, ਨਹੀਂ ਵੱਜਣੇ ਚਾਹੀਦੇ, ਇਹਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਚੰਗੇ ਗੀਤ ਵੱਜਣੇ ਚਾਹੀਦੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਲਸ ਮੰਚ ਬਣਾਇਆ, ਪੰਜਾਬ ਲੋਕ ਸੱਭਿਆਚਾਰਕ ਮੰਚ, ਥਾਂ ਥਾਂ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੀਤੇ। ਮੈਂ ਵੀ ਉਦੋਂ ਸਟੂਡੈਂਟ ਸੀਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਚੰਗੀ ਲੱਗੀ।
मेरा मन च आया कि लोग ये गाने क्यों सुनते, लोग ये गाने क्यों सुनते। मेरे सामने रिसर्च प्रॉब्लम सी कि लोग ये गाने क्यों सुनते हैं, तो मैं आख्या कि मैं अपनी जिहड़ी PhD है इस विषय से करूँगा कि लोग ये गाने क्यों सुनते हैं, लोगों नूं क्यों चंगे लगते। हुण इस वेले आपां सारे जानते हैं कि पंजाब आ जिहड़ा ओह एक वड्डे क्राइसिस दे विच, खास करके जिहड़े इकनोमिक्स दे बंदे आ, इकनोमिक्स दे एक वड्डे क्राइसिस च। खेती दे विच कुछ बचता क्यों नहीं है, खेती घाटे च क्यों जा रही है, पंजाब च सन्नत क्यों नहीं लग रही, सन्नत ना लगन दे विच की मुश्किलां ने। पंजाबी है जिहड़े ओह बहुत सारे कम्मां दे उत्ते बहुत ज़्यादा फजूल खर्ची करते हैं, व्याहां ते फजूल खर्ची इन्नी क्यों करते हैं, सोशियोलॉजिकली पंजाबी क्यों, सोशियोलॉजी का यह टॉपिक है कि क्यों पंजाबी व्याहां ते इन्ना खर्च क्यों करते। साइकोलॉजी का टॉपिक हैगा कि जिहड़े पंजाबी आ उन्हां दे जिहड़ा व्याह है वह पंडित जां मुल्लां जां भाई जी कराउण दी बजाए फोटोग्राफर क्यों कराउण लग पे। फोटोग्राफर तुहानूं कहिंदी है कि इत्थों पैर अगे ते उहनूं इत्थे पिछे कर ला, इत्थे इधर नूं मुड़ जा, इत्थे सज्जे मुड़ जा, खब्बे मुड़ जा। कुछ दिन ही पहलां एक बंदा मुड़ के हटिया, तुहाडा कलीग जिहड़ा जिहड़ा टॉपिक तुहानूं हॉन्ट करदा, जिहड़ी तुहाडे समाज की समस्या है, जिहड़ी साडी एक खोज की वड्डी समस्या होए कि असीं उहनां विशिआं ते खोज कर रहे हाँ जिहड़े विशिआं की साडे समस्या नहीं आ, बाहरले देशां दी समस्या है, सानूं उहनां विशिआं उत्ते खोज करनी चाहीदी है जिहड़ियां पंजाब दीआं समस्यावां ने। वह चाहे इकनोमिक्स दियाँ हो, चाहे समाज विज्ञान दियाँ हो, चाहे साइकोलॉजी दियाँ मनोविज्ञान दियाँ हो, चाहे वह अंग्रेजी दियाँ हो, चाहे पंजाबी लिटरेचर दियाँ हो। पहली गल तो एक जिस चीज़ विच जिहड़ी पंजाब की समस्या तो तुहानू हांट करती है, कई पंजाब दियाँ समस्यावां हैगियां, हो सकता तुहानू ना वह बहुतियां महत्वपूर्ण लगन, ना गंभीर लगन, पहली गल निबड़ गई। हुण दूजी गल यह है कि जदों तुसीं खोज करन लगना है उहदे विच तुहाडी रुचि होनी चाहीदी है। मुश्किल कई बार लगता कि तुहानूं टीचर ने कह दिता कि जां किसी सीनियर ने कह दिता जां तुहाडे कलीग ने जां तुहाडे गाइड ने तुहानूं सुजैसट कर दिता कि तू इस विषय ते लिख, बहुत जरूरी है, पर बंदे दी उहदे च कोई रुचि नहीं है। उह बंदे दी रुचि भी होनी जरूरी है, समाज की वह समस्या भी होवे, बंदे की वह रुचि भी होवे। ये पहला पड़ा है कि तुसी एक टॉपिक करना, जे MPhil नहीं की, PhD नहीं की, PhD का टॉपिक चुनना तो PhD के लिए यह तुहाडे लिए बहुत जरूरी है, ते जे तुसी रिसर्च पेपर लिखना तो रिसर्च पेपर लिए पहली गल जिहड़ी हैगी आ कि तुसी टॉपिक चुनना है। तो टॉपिक मैं हुण ये तां नहीं गा कि मेरा तो फील्ड पहला मैडिकल रहा तो हुण लिटरेचर है, कि मैं इकनोमिक्स का कोई टॉपिक बना दूँ, जां मैं सोशियोलॉजी का कोई टॉपिक बना दूँ, जां मैं मनोविज्ञान का कोई टॉपिक बना दूँ, जां मैं हिस्टरी का कोई टॉपिक बना दूँ। पर यह तो है ना कि समस्यावां इन्हां सारे विषयां दे विच ही हैगियां, समस्या नूं समझो, लभो, अपना इंट्रस्ट देखो, उहदे नाल जोड़ो, टॉपिक डिसाइड करो। पहली गल टॉपिक डिसाइड करन तों बाद जिहड़ा दूजा पड़ा आउंदा है, दूजा पड़ा आउंदा है कि तुसी उहदे बारे इनफॉर्मेशन कलैक्ट करनी है, ते इनफॉर्मेशन कलैक्ट करनी है। दूजा जिहड़ा पड़ा है तुसी उहदे बारे होए काम दा वेरवा एकत्र करना है, रिव्यू ऑफ लिटरेचर। पहला हैगा कंसेप्चुलाइजेशन ऑफ रिसर्च टॉपिक, सर्च खोज दे विषय का संकल्पीकरण। दूजा जिहड़ा पड़ा हैगा कि तुसी ये देखना है कि इहदे ते पहला तां नहीं काम होया, जे उस ते मान लो तुसी एक इकनोमिक्स आ, दूजा पोलिटिकल साइंस वालिआं दा मनपसंद टॉपिक आ कि वोटिंग बिहेवियर ऑफ पोलिटिकल साइंस दे बैठे इत्थे कुछ वोटिंग बिहेवियर ऑफ बादल कंस्टीट्यूएंसी, बहुत मनपसंद टॉपिक हैगे आ, कढ लिया मतलब कि जी इन्ने परसेंट वोट ऐस नूं पई, इन्ने परसेंट ऐस नूं वोट पई। ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਵੀ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਨੋਨ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਸੀਗੇ ਦੇ ਵਰ ਸਸਟੇਨਿੰਗ ਇਨ ਅ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਲਾਈਕ ਜਲਨ ਸਕੀ ਦੀ ਬਾਤ ਕਮੇਡੀਅਨ ਭਗਵਾਨੀ ਬਾਤ ਕਮੇਡੀਅਨ ਰਾਧਾਨੀ ਬਾਤ ਕਮੇਡੀਅਨ
हो सकता थोड़ी गल च दम हो सियानी हो सही हो लड़के ने एक उदाहरण दी कि तीन कमेडियंस के नाम लाए कि जेडे ये है अपने आर्गूमेंट के लिए डेटा एकत्र करना उस लॉजिक देना बाद का स्टैप आप बाद बारे गल करा कि अपने आर्गूमेंट को स्ट्रेंथन करने लॉजिक बिल्ड करना तो उस लॉजिक डेटा इकट्ठा करना पर जो उदू पहला पड़ाव यह है कि तुम जानना है कि वो फिर हम थोड़े को तरीका की है हाल की घड़ी जो सा सब तो कारागर तरीका मनिया जाता सी कि उस विषय नाल संबंधित पुस्तकों की सूची बनाई जाए वो सूची जी बनानी है जी बिबलियोग्राफी बनानी है जोड़े पुस्तकों का एक लिस्टिंग करनी है वह लिस्टिंग करो तो उन्हों पढ़ना शुरू करो पढ़ना शुरू करो पढ़द्या तो पता लगू कि जो तुम लिखन लग पे तो पहली जरूरी गल हैगी कि तुम अपने विषय नाल संबंधित खास करके पुस्तक हूँ पिछले कुछ समय के इस मसले के इंटरनेट थोड़ी बहुत सहायता कर सकता कि मुढ़ली जी जानकारी इंटरनेट के उत्ते गूगल बाबा ही दे सकता है जिहड़ी जानकारी लैण लई अध्यापकां दे मगर मगर विद्यार्थी तुरिया फिरदा सी ओह जिहड़ी जानकारी है ओह जिस तुसीं गूगल दी सर्च डब्बी दे विच जाके सर्च बॉक्स दे विच जाके सिर्फ सिंपल टाइप कर दे तो बहुत सारी तुहानूं जानकारी आ जू बाद दे विच करदे आ कि उहदे विच किन्नी क जानकारी अथेंटिक हुंदी आ किन्नी क जानकारी अथेंटिक नहीं हुंदी अथेंटिक ते नॉन अथेंटिक जानकारी दे विच तुसीं डिफरेंशिएट किवें करना है किहड़ी जानकारी तक तुसीं अगे जाना है पर यह पहला पड़ा है कि तुसीं उस चीज़ बारे होए काम का जायजा लो तो बहुत बारी तुहानूं लगू कि जिहड़ी गल मैं सोचदा सी कि इहदे बारे खोज करन दी जरूरत है इहदे बारे ते किसे ने खोज कीती पई है तो बहुत बारी तुहानूं इह लगू कि जिवें मैं सोचदा इवें कुछ बंदे होर भी सोचते हैं कई बार तुहानूं इह भी लगू कि जिवें मैं सोचदा लोग तो उदों उल्ट सोचते हैं तो जे तुहानूं इह यकीन है कि लोग गलत सोचते हैं तो फिर तुसीं डेटा इकट्ठा करो आर्गूमेंट करो तो वह बंदे नूं झूठा सिद्ध कर दिओ न्यूटन आइनस्टाइन ने झूठा सिद्ध किया तो आइनस्टाइन झूठा सिद्ध करने वाले भी बाद च आ गए तो निश्चय ही तुसीं उहदे एंटी थीसिस बिल्ड करो दूसरा ये कि तुसीं कहो ये काम तो मेरे पहला ही वड्या वडेरिया ने बजुर्गों ने पहला ही खोजियां ने किया होया मैनू ये काम करने की जरूरत नहीं मैं कोई नवा काम करा दो ही स्थितियां हो सकदियां ना जां तो काम होया हुआ होगा जां नहीं होया होगा जां तुसीं उहदे नाल सहमत होवोगे जां असहमत होवोगे तो पहला पड़ा तो पहला होए काम की तुसीं सारे का रिव्यू करना हुण एक तुसी एक विशा भी चुन लिया उहदे बारे होए काम का रिव्यू भी कर लिया हुण तुसी बनाउणा है एक हाइपोथीसिस हुण तुसी करनी है एक परकल्पना तुसी एक बनाउणा है सिट्टा तुसी एक कह सकते हैं जिस हाइपोथीसिस जिहड़ा थीसिस तुसी डिवेलप करना है उहदे लई तुसी एक कोशिश करनी कोशिश करो जदों बहुत सारे बंदे कहिंदे जी साढ़े तो नहीं बनता हाइपोथीसिस उन्नी देर तुहाडे तो हाइपोथीसिस नहीं बनूगा जिनी देर तुसी उस विषय नू पढ़ोगे नहीं जदों पढ़ोगे तो एक तो वध हाइपोथीसिस तुहाडे अगे आई जाणगे पोलिटिकल साइंस दा आपां उदाहरण लैने हां पंजाब विच आपां नू पता है कि आम आदमी पार्टी जित गई 92 बंदे उन्हां दे जित्ते क्यों जित्ते एक हाइपोथीसिस के लोग बदलाव चाहते सी एक हाइपोथीसिस लोग कांग्रेस तो कालिया तो दुखी सी एक हाइपोथीसिस कहिंदे लोग किसी तो नहीं दुखी सी केजरीवाल जां भगवंत मान दीआं गल्लां च आ गए एक हाइपोथीसिस कि किसान अंदोलन ने उन्हों बूस्ट किया जां किसान अंदोलन के पिछोकड़ चो उभरिया हुण इह है कि तुसीं हाइपोथीसिस तीन बना ले हुण उन्हां चों हाइपोथीसिस किहड़ा सही है ਇਹਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ
आर्गूमेंट लभने है, डेटा लभना है, आर्गूमेंट लभना है। आर्गूमेंट जो तुम लभोगे तो फिर की आ कि जी हाइपोथीसिस प्रवान हो जूगा तो जो हाइपोथीसिस रिजेक्ट हो जूगा। जे तो प्रवान हो गया तो थीसिस बन गया, उस थीसिस का तुसी कंकलूजन लिखना है, उस थीसिस दे तुसी आर्गूमेंट लिखने हैं। जे वह नहीं पास होया तो तुसी उन्हें छड़ देना है, उन्हें बंद कर देना है। खोज विषय की चोण, खोज विषय नाल संबंधित समगरी इकट्ठी करनी, मटीरियल इकट्ठा करना, उस मटीरियल का अध्ययन करना, एक हाइपोथीसिस बनाना। हाइपोथीसिस साइंस दे विच हाइपोथीसिस दा हुंदा कि तुसी हाइपोथीसिस बना के एक्सपैरीमेंट करना, जां एक्सपैरीमेंट चीज़ नूं प्रूव कर दूगा, जां एक्सपैरीमेंट उस चीज़ नूं डिसप्रूव कर दूगा। साडे सोशल साइंसिस दे विच की आ कि हाइपोथीसिस लई असी आर्गूमेंट दिंदे आ, लॉजिकल आर्गूमेंट दिंदे आ, रैशनल आर्गूमेंट दिंदे आ। जे आर्गूमेंट तुहाडे कन्विंसिंग ने ता तुहाडी गल सच्ची आ, नहीं तुहाडी गल नहीं सच्ची। फिर तुसी खीर दे विच इक सार दिंदे आ, एक संखेप करते हैं, समरी दें, तुसी कंकलूजन कढ़ते हैं, सिट्टे कढ़ते हैं। उन्हां कंकलूजन आ जिहड़ा उह तुहाडा की आ कि खोज तां ही आ जे उह कंकलूजन तुहाडा नवां, जे मौलिक आ, जे पहली वार आ। जे नहीं तो फिर वह जो कीते दा करना है, जे पीठे नूं पीठना है, जे किसी होर की नकल ही मारनी आ तो वह फिर गलत गल। तो तुहाडा रिसर्च पेपर आ जिहड़ा वह तैयार आ, कागज़ तुहाडे कोल आ, पेंसिल तुहाडे कोल आ, वेखो कि तुहाडे सबजैक्ट च तुहानूं कीड़ी प्रॉब्लम हॉन्ट करती आ, जिहड़ी प्रॉब्लम हॉन्ट करती आ उहदे बारे टॉपिक नूं डिसाइड करो। टॉपिक डिसाइड करके उहदे बारे मटीरियल इकट्ठा करना शुरू करो। मटीरियल इकट्ठा करन दे लई तरीका इंटरनैट भी आ, तुहाडा गाइड भी आ, तुहाडे सीनियर अध्यापक भी आ। इकट्ठा कीता, पढ़िया, पढ़ के उदे तो फिर तुसी एक हाइपोथीसिस बनाओ, एक अपनी परिकल्पना बनाओ, उस परिकल्पना मुड़ के ये देखो कि की सही आ कि यह गलत आ, उदे अगेंस्ट ते उदे फॉर जेड़े तुहाडे लॉजिक आ उन्होंने बिल्ड करो। उस चुक सिट्टा निकलूगा, वह सिट्टा जेड़ा कंकलूजन, कंकलूजन की समरी करो, थीसिस तुहाडा बन गया। जेड़ा तुहाडा रिसर्च पेपर आ वह लिखा गया, रिसर्च पेपर आ जेड़ा वह हुण छपवाओ। जिन्हें रोटी बनाउणी आउंदी आ तुहाडे चों मेरा ख्याल लड़कियां नूं इक अद्धी नूं छड्ड के सब नूं बनाउणी आउंदी होऊगी, बहुत सौखा काम आ। जिन्हें बनाउणी आउंदी आ, जिन्हें नहीं बनाउणी आउंदी मेरे अर्गे नूं नहीं बनाउणी आउंदी, पर सिखणी पैंदी आ। किसी कुड़ी नूं कहीए कि भी रोटी बनाउणी किवें आ, उह कहूगी भी इक परांत लै लो, उहदे च आटा पा लो, उहदे च पाणी पा लो, ऐ करके मुक्की दे लो, जां उहनूं मिक्सी ग्राइंडर च पा लो, उह आटा गुन्नया जाऊगा, ऐ करके तवे दे थल्ले अग्ग बाल लो, उत्ते रोटी पा दिओ, बण जाऊगी। ऐ बणदी आ, पर जिहनूं नहीं बनाउणी आउंदी बण जाऊगी, पहली वार च ही बण जाऊगी। पहली वारी माड़ी याद करो तुसीं किहो जिही रोटी बनाई सी, व्यंग तो डिंगी जी बनाई सी ना, पहली बारी व्यंग तो डिंगी जी बनूगी, दूजी बारी नेड़े हो जू, तीजी बारी गोल हो जू, चौथी बारी फुलन लापू, पांचवें बारी ठीक हो जू। रोटी बनाने दी थ्यूरियां जितनी मर्जी मेरे तो सुन लो, पर रोटी नहीं बनाई आउंदी मैनूं। खोज करन दी मैं तुहानूं थ्यूरियां दस्सियां कि खोज ऐ करनी आ, करनी तां हुण आप ही करनी पैणी आ। कई बार की हुंदा कि घर बहुत ज्यादा मेहमान आ जाते हैं, घर की जिहड़ी नूं जां घर की जिहड़ी मुख सवाणी आ उहदे मगर छेती छेती दबाव पै जांदा कि हुण कई गैसट आए आ ते इहनां नूं हुण छेती छेती खाणा खवाउणा है, उह फिर होटल चों रेस्टोरेंट तों आर्डर कर दिंदे आ। वह आ जाती है तो वह सजा के जो कह दिंदी आ, हाँ ये तो अपनी बेटी ने बनाई आ बिरयानी, आए मैं बनाई हैगी आ आ। फिर कई बार की होंदा कि नाल दी नाल ही मैं कोई बंदा जिहड़ा बाजारों लेके आया होंदा वह तो नहीं रहा जांदा, वह होटल वाले ने भेजते सी खाना, तो सारे सामने फिर बंदे की
है ना, इज्जत जी नहीं रही। कई बार की होंगे कि विद्यार्थी है जेडे किसी की होई खोज न आपके ना थले छुपा लेंगे, फिर फड़े जाते हैं, बस फिर फड़े जाते हैं। तो जब फड़े जाते हैं फिर वो चोर खवाते हैं, फिर वो प्लैगरिजम का केस बनता है। सो ये काम नहीं करना, रोटी चाहे भैड़ी बने पर आप ही बनानी है, होटल चो नहीं बनानी। जदों हुण तुसीं थीसिस बना लिया, हुण ये छपाउणा कित्थे आ? यूजीसी कहिंदी आ कि तुसीं यूजीसी केयर लिस्ट दे विच छपवाओ। केयर लिस्ट जिहड़ा हैगा इह की हुंदा? केयर लिस्ट कुछ नहीं हुंदा, यह हैगा कंसोर्टियम फॉर एकेडमिक एंड रिसर्च एथिक्स। यूजीसी ने एक कमेटी बनाई है, उसदे विच कंसोर्टियम हुंदा कुछ बंदियां दी सभा, इहदे विच वाइस चांसलर ने, खोज संस्थावां दे मुखी ने, उन्होंने एक लिस्ट बनाती कि आ लिस्ट है जी, ये यूजीसी केयर लिस्ट हैगी आ, एक कंसोर्टियम ने फाइनल करी हुई है। तुसीं यूजीसी साइट ते जाओ, उत्थे जिहड़े अप्रूव्ड जर्नल ने उन्हां नूं तुसीं अपना अपने सब्जैक्ट दे डाउनलोड कर लो, हरेक सब्जैक्ट दे उत्थे बहुत सारे हैगे आ। मेरा ख्याल आ कि जिहड़े बंदिआं ने एमफिल पीएचडी कीती आ उन्हां ने कदे कदाई इह जरूर डाउनलोड कीती होगी, उन्हां दे विच छपवाउण दी कोशिश करो, इह तुहाडी फस्ट प्रायोरिटी होनी चाहीदी। साइंस वाले जिहड़े स्कूपस वगैरह च कराउंदे हैगे आ, आपां साइंस च नहीं जांदे, मैनूं नहीं पता कि तुहाडे विचों साइंस बैकग्राउंड दे किन्ने टीचर ने, कोई है साइंस टीचर बैकग्राउंड दा? सोशल साइंस से अपना है, इस करके आप छड़ दिए स्कूप्स छड़ दिए, तो आप इंडेक्सिंग छड़ दिए, नहीं तो इंडेक्सिंग स्कूपिंग बारे भी गल करनी सी, आप गल सिर्फ करिए केयर लिस्ट की। तो केयर लिस्ट जो मैगजीन है उन्होंने छपाओ, यूजीसी के अपरूवड लिस्ट के छपवाओ, पर जो यूजीसी के अपरूवड लिस्ट के छपवा तो अलावा जोड़े चंगे थोड़े मैगजीन ने उन्होंने छपाने की कोशिश करो। हिस्ट्री वालों का पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला का बड़ा पुराना मैगजीन हैगा, यूनिवर्सिटी छापती है पास्ट एंड प्रेजेंट, इस तरह ही इकोनॉमिक्स एंड पोलिटिकल वीकली, ये वो ने कि जिन्हों का एक म्यार आ, एक उच्चे मैगजीन ने पंजाबी दे विच, खोज दर्पण, खोज पत्रिका है, पर वो चीज़ा बहुते बारी लुकोरियां जांदियां जां नहीं दसियां जांदियां, जिहड़ियां चीज़ा साड़ी सोसाइटी दियां माड़ियां। जिस समय अध्यापकों की उन्नति होनी शुरू हुई, इस दे आधार ते प्रमोशन मिलनी शुरू हुई, तो एक नवे किस्म का माफिया जां नवे किस्म की एक गैंगिज़म पैदा हो गया कि कुछ पबलिशर ने की कर लिया कि अपने मैगजीन शुरू कर ले, उपर लिख लिया मल्टी डिसिप्लिनरी, अगे लिख लिया मल्टी लिंगुअल, अगे लिख लिया रैफरेंस रैफर्ड जर्नल। तो वो की आ कि वह कहें कि जो मैगजीन तुम साढ़े रसाले के जो तुम अपना आर्टिकल छपा है तो वो सू इन्ने पैसे दो, जो पैसे देने वाला काम आ कि सू पैसे दो, असं तो मैगजीन छाप दें, ये कोई बाली वधिया प्रथा नहीं है, ना ही कोई चंगी प्रथा हैगी, तो एक तरह का रिश्वत दे के आपका आर्टिकल छपाने वाली गल। तुसी जिहड़े सचमुच दे मैगजीन हैगे, सचमुच दे जिहड़े म्यारी रसाले आ उहनां दे विच छपवाओ, ते छपाउण लई उहदे लई तुसी कोशिश करो, ते लाजमी तौर ते तुसी कामयाब होवोगे। बहुत सारियां गल्लां जिहड़ियां इस विषय दे उत्ते तुहाडे नाल सांझियां करनियां, पर तुहाडे विच्चों शायद कुछ ने बी एड भी करी होवे, किन्ने कु हैगे अध्यापक जिन्हां ने बी एड करी? हाँ, अद्धों वध अध्यापक ने जिन्हां ने बी एड करी है। बी एड दे विच तुसीं वेख्या होणा कि एक पी के टैसटिंग हुंदी है, प्री नॉलेज टैसटिंग। प्री नॉलेज टैसटिंग दे नाल तुसीं अंदाजा जिहा लाउणा हुंदा कि जिहड़ियां आपां गल्लां कर रहे हैं उहदा पद्धर एक है कि नहीं, कि मैं जिहड़ियां गल्लां करी जावां बड़ियां बेसिक होण, ते जदों तुसीं इस कमरे चों बाहर जाओ ते एक दूसरे नूं कूणी मारो भी एवें, मतलब कि स्टालिन दा गाइड सीगा ते कौड़ा साहब दा दोस्त सीगा, इत्थे बिठा के सानूं इत्थे एवें कोई गल तां कीती नहीं। हो सकदा हैगा कि मैं इत्थे गल्लां सुनाई जावां तुहानूं स्कूपस दियां, केयर लिस्ट दियां, इंडेक्सिंग दियां, ते तुसीं बाद च कहो पिट पल्ले दा पिया नहीं, पता नहीं किहड़ियां गल्लां यूनिवर्सिटियां चलदियां होणगियां, साडे पद्धर दी कोई गल कर दे। दोनों स्थितियां ही होंगे, मैं कहता तुम्हें पहला जानना है,
जानता नहीं। इस करके मैनू यह लगता है कि कुछ देर तुसी मैं जरूर दसो कि तुहाड़ियां की समस्यावां जो तुसी पेपर लिखना चाहते हैं या लिखते हैं प्रैक्टिकल तुहाड़ियां प्रॉब्लम की है। कि मैनू यह लगता है कि थ्यूरी दियां गल्लां करन दी बजाय आपां थोड़ियां जिहियां प्रैक्टिकल गल्लां करिए। मैं चाहना है कि थोड़ा जिहा तुसी इंटरैक्ट करो। बाकी गल्लां मैं बाद दे विच करांगा, क्योंकि नहीं मैं तां कह लो कि बई लगातार घंटे घंटे के तीन पीरियड लाने वाला है तो मैं लाई जाऊँगा तो कोई फायदा नहीं होगा। थोड़ा जिहा तुसी दसो की है प्लीज अपने आप जा एक पास्यों तो आप दो तीन गल्लां ते तुसी दिया जो कमेंट या दो तीन चीजा ते अपनी ऑब्जरवेशन दिओ। पहला ये कि तुहानू की समस्या आउंदी है शेड्यूल बनाना थोड़ा मुश्किल हो रहा है। और कुछ नहीं चलो आपां एक राउंड होर लावांगे। इस राउंड की थोड़ी जी जिहड़ी गल है कि पहली जिहड़ी गल हैगी है कि टाइम मैनेजमेंट दी। देखो जिहड़ी प्राइवेट जॉब आ घर दे काम भी हुंदे आ टीचिंग लोड भी है इस दे बावजूद तुसीं टाइम कढ़ना है खोज लई तो टाइम कित्थों कढ़िया जावे। पहली गल तां इह कि इह उस किस्म जे दा ही बहाना है कि जिस किस्म दा बहाना हुंदा कि काम तां मैं कीता सी पर कापी घरे रही। इह असल दे विच कि टाइम चों ही टाइम कढ़ना है। टाइम किहड़े थां तों कढ सकदे हां तीन थावां ने जिथों तुसी टाइम कढ सकदे। पहला टाइम जिहड़ा कढ सकदे आ कि तुसी आपदे सौण चों कढ सकदे।
6 घंटे सौ के सर सकता है। जे 8 घंटे 7 घंटे या 9 घंटे सौने तो सौन चो तुसी आधा टाइम कढ़ सकते हैं। 5 भी है वैसे जे तुसी जवाहर लाल नहरू या प्रिंसीपल तेजा सिंह या इन्हां दियां जे तुसी कदे जीवनियां पढ़ो तो तुहानूं लगेगा कि 4 घंटे ही सौंदे सीगे, 3 घंटे 4 घंटे 5 सौं जाओ 6 सौं जाओ मत 7 सवाता तुहानूं घंटा कढ़ लो। पहला तुसीं कहिंदे कित्थों कढ़ीए टाइम, पहला तां नींद चों कढ़िया जा सकदा। मैनूं गल याद आ रही सीगी कि उन्होंने एक अध्यापक ने कहा कि मैं नार सिंह का स्टूडेंट रहा इस रिश्ते चो फिर मेरा भाई लगता मैं भी डॉक्टर नार सिंह का स्टूडेंट रहा मैं एम फिल उन्होंने कोल की ते नार सिंह होरी मैं कि पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ रेंदे सी ते चंडीगढ़ तो वह डेली चंडीगढ़ तो पटियाले पढ़ाउण आउंदे हुंदे सी पटियाले पढ़ाउण आउंदे सी ते उन्होंने दिनों के उन्होंने किताबा छाप रही सीगिया कालिया हिरना रोइए फिरना चन्ना वे तेरी चाननी किताबा उन्होंने छाप रही सी पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला तो मैं उन्होंने कहना भी फैज साहब तुसी की करते हैं कहते मैं तड़के सिद्ध्या उठना उठना बड़ा औखा बड़े देसी के जड़ के तरीके ने बोल बड़ा उठ उठना औखा मैं पहला की करना मैं दो अलार्म लाना मैं उस समय आ मोबाइल च अलार्म नहीं होंगे सके उस समय दूजे अलार्म होंगे एक अलार्म है जो मैं कहता कि लै भी नार सिंह हूँ तेन उठना पैना है फिर अलार्म वजदा फिर मैं ये सोचता भी जो मैं हूँ प्या रहा ना तो इतों नहीं उठाया जाना तो फिर मैं ना सारी छाल मार के खड़ा हो जाता अखा से मार दें छिट्टे फिर मैं चाह बना तो फिर मैं काम शुरू कर तो मैं उन्होंने आखना जी भी मेरी तो नींद वैसी जा खुल जाती है इन्ना औखा नहीं होना पैदा वो नींद तो बहुत प्यारी होंगी नींद नहीं बंदे घटानी चाहिए पर हम करिए कि प्रूफ तो ही देखे जा सकते तुसी देखो कि वो बंदे ने 10 वॉल्यूम जिन्हें वॉल्यूम ने उन्होंने पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला ने छापते उन्होंने 10 वॉल्यूम पार करवाए से बाद दो होर करवा ले 12 वॉल्यूम उन्होंने मां के काम किया तो एक एक वॉल्यूम जो 300-400 पेज की किताब हैगी इन्ने तो प्रूफ पढ़ने ही औखे है पर यह कि लगन सी पहली गल तो यह कि सौन चो टाइम करना दूजी जी गल हैगी जरा जिस थान तो टाइम कट सकते हो सकता सौंदे ना हो टाइम तुम कट सकते हैं जोड़ा तुम सोशल मीडिया से लाने सोशल मीडिया जोड़ा वह बस स्वाद ही यहोजा है कि अगे भी अगे अगे की अगे खुली जाता अगे की अगे तुम वेखी जाने एक वीडियो देख ली दो वीडियो देख लिया एक रील देख ली दो रील देख लिया उत्थों टाइम कट सकते हैं जे तुम दोनों काम ही नहीं करते कि ना तुम बहुता सौने ना तो सोशल मीडिया के उत्ते रहने इस बावजूद भी तेरे को समा नहीं निश्चय ही थोड़ी फिर समस्या गंभीर हो सकता है बहुत सारे जिम्मेवारियां होंगे पर यह जिम्मेवारियां सदा नहीं रहिंदियां टाइम मैनेजमेंट तुहानू टाइम चों टाइम कढ़ना पैंदा है तो टाइम दे लई कुछ एडजस्टमेंट्स होंदियां कि तुसी एडजस्टमेंट किस किस्म दी एडजस्टमेंट्स करदे हो मान लो मेरी वड्डी बेटी हुई जिस समय वड्डी बेटी हुई तो उस समय उहनू सांभण संभाउण लई मैनू शाम नू हर वेले घरे रहना पैंदा सी निश्चय ही मैं की कीता कि पंजाबी ट्रिब्यून वालों ने कहा कि भी मैं उदो कला एको टैलीविजन हुंदा सी जलंधर दूरदर्शन मैं जलंधर दूरदर्शन की समीक्षा लिखनी शुरू करती कि बच्चा खेडी जांदा तुसीं टीवी वेखी जांदे आ टीवी वेखी जांदे आ टीवी वेख लैंदे आ जदों टीवी खत्म हो जांदा जदों बच्ची सौ जांदी है तुसीं उहदे बारे लिख दिंदे आ लिख के पंजाबी ट्रिब्यून नूं भेज दिंदे पंजाबी ट्रिब्यून छप जांदा मेरा 2 साल दूरदर्शन समीक्षा छपदा रहा मैं लोग कहते कि तुम टाइम किमें कड़ता टैलीविजन वेखन लिए तो बहुत टाइम चाहिए मैं क्या असल तो मेरे को होर कुछ करन होंगे ही नहीं जो वे मैं टैलीविजन वेना कि मेरा तो ड्यूटी यह है कि मेरी मिसेज कहती कि मैं रोटी बनानी है तू कुड़ी नूं सांभ दे कुड़ी नूं सांभना की है कि मैं टैलीविजन ला लैंना और ना टैलीविजन वेखी जाना ना कुड़ी नूं झूठे माटे जे देई जाना ऐ करके
टाइम चो तुसी करदे करदे काम कुछ होर काम कर सकते करदे करदे कर सकते नींद चो सोशल मीडिया चो तीजा ये कि तुसी करदे करदे काम चो टाइम चो टाइम कढ़ना है कि मान लो कोई तुसी मान लो कोई बंदा इत्थे सर्विस करन कोटकपुरे तो आउंदा कोई सर्विस करन तुहाडे इत्थे मानसा तो आउंदा तुहानूं पता है कि रोज बस च बहना ही बहना है तुसी आप दी किताब नूं इस ढंग नाल अरेंज करो कि मेरे कोल नोट्स ओ किताब होवे मैं पढ़दियां जाणा भावें किन्ना ही शोर पैंदा जावे नींद चों सोशल मीडिया चों अगली गल किसी की नकल नहीं की जा सकती है तुसी आप सोचना तो नकल चू बंदे नाल की हुंदा कई बार बंदे की हालत माड़ी हो जाती कई बार ठीक भी हो जाती है ठीक किवें हो जाती है तो माड़ी किवें हो जाती है मैं तुहानूं दो छोटी छोटी कहानियां सुना दें किसी बंदे दे मन च आया कि आपां वैद बनना है आपां वैदगिरी सीखनी है तो उन्हें वैदगिरी सीखनी शुरू करते हैं एक बारी कोई कमला जिहा बंदा आया आउंदा ही रोंदा आया कहिंदा ना मेरी कुहाड़ी नूं ताप चढ़ गया ते वैद जी की करां मेरी कुहाड़ी नूं ताप चढ़ गया वो कहिंदा कित्थे आ तेरी कुहाड़ी कहिंदा मेरे घरे पई आ वैद ने जाके देखिया भी कुहाड़ी गर्म उहनूं लग्गिया कि धुप पई सी धुप्पे पई गर्म होगी ते मूर्ख नूं लगदा कि वो कहिंदा कोई गल नहीं आपां नूं ठीक कर दिंदे आ उहने पाणी दी बाल्टी च डबोती कहिंदा लै भी हुण ठीक हो तेरी कुहाड़ी ठीक हो गई बंदे नूं किसे नूं बहुत ज्यादा बुखार चढ़िया सीगा ते वो आ गया उन्हें कहा कि भी वैद ने कुहाड़ी नूं पानी च पाया सी वो कहिंदा भी इहनूं पानी च डुबो दिओ पानी च डुबोई रखी ते टैंपरेचर डाउन हो गया उहदा बुखार उतर गया वो भी ठीक हो गई कई बार नकल तुहाडी ठीक हो जाती है कमले लल्लू करे कवलियां रब सिद्धियां पावे कई बार पै जांदियां पर होया की कि कुछ दिनों बाद एक बंदा ऊठ लैके आ गया वो कहिंदा भाई ना ऊंठ दे गल दे विच कुछ फस गया कचरा फस गया कितने खरबूजे खा गया खरबूजा गल च फस गया ऊंठ दे ना गांह होवे ना पिछाँह होवे जां मतीरा खा गया होना वड्डा होना हदवाणा जिहनूं कह दिंदे वाटरमैलन फस गया कितने उहने कहा भी कोई गल नहीं आपां ठीक कर दिंदे आ वैद सियाणा सीगा वैद ने वट ते रख्या उत्ते बाहरले पासे उहदी गर्दन दे उत्ते वड्डा थौड़ा मारिया उह अंदर फुट गया उह गांह लंघ गया ऊंठ ठीक हो गया थोड़े दिनों बाद उस वैद के कंप्यूटर को जनानी आ गई कहती मेरा गल बहुत दुखदा उन्हें रख लिया उपर वट्टा मारिया जनानी मर गई सो एक जड़ा है ना विधि एक बंदे की दसी हुई विधि जरूरी नहीं कि तुहाडे काम आवे तुसीं हुण पहला कहोगे पहला बच्चा जमीए फिर बच्चे खड़ावांगे तो फिर नाल नाल पढ़ांगे हर तुसीं मैं तो सिर्फ तुहानूं एक उदाहरण दित्ती आ कि कोई बंदा टाइम नूं किवें अरेंज करदा कोई बंदा टाइम नूं किवें अरेंज करदा नींद जो कढ सकदे आ सोशल मीडिया जो कढ सकदे आ सफर जो कढ सकदे आ ते होर काम करदियां करदियां कढ सकदे आ ते ओह काम कर सकदे आ जिहड़े कम्मां दे विच तुहानूं लगदा है कि मैनूं डेटा सौखा मिल जूगा कई चीज़ां दे विच तुहानूं की हुंदा कि तुहानूं लगदा कि डेटा बहुत सौखा मिल जूगा मान लो तुसी पोलिटिकल साइंस से काम करना है तुहानू यह लगता है कि फलाना जिहड़ा पोलिटिकल बंदा हैगा वह मेरे पापा नू मेरे सहुरे नू मेरे मामे नू मेरे चाचे नू जानदा है उहदे नाल मैं जिन्नियां मर्जी मुलाकातां कर लां तुसी उहदे ते खोज करन लग पैंदे तुहानू लगता है कि मेरे पिंड जिहड़ा फलाना बंदा हैगा उहदे कोले बहुत फोकलोर दा बहुत उहदे कोले खजाना है मैं उहदे कोले रोज़ एक कहानी सुनी जावां मैनूं सुनाई जाऊगा तुहाडी उहदे तक अप्रोच हैगी तुसी फोकलोर ते काम करना शुरू कर देने तुहानू लगता हैगा कि मेरा जिहड़ा फील्ड हैगा मैं तां इकोनॉमिक्स ते काम कर सकदा जिहड़ा तुहाडा फील्ड हैगा उहदे विच तुसी वेखणा कि मैनूं सुविधाजनक की है तो यह तीन चार नुकतियां दे नाल तुसी टाइम चो टाइम कढ सकदे आ समय चो समा कढ सकदे आ एक गल होर पुछी सीगी कि केयर लिस्ट दे विच वेट बहुत करनी पैंदी है जां रसाले चंगे रसाले वाले छेती छाप दे देखो दो तरह दीआं समस्यावां मैं एक पहला शब्द वरत्या सी शायद वो शब्द इन्ना सही नहीं सीगा कि एक एजुकेशन माफिया एजुकेशन गुंडा गैंग पैदा हो चुके है उहदा टाकरा किवें कीता जावे उहदा टाकरा किवें कीता जावे कि तुहाडे जिहड़े चंगे मैगजीनां तुहाडा लम्मा लम्मा समां छापदे नहीं एक तां इस करके नहीं छापदे कि उन्हां दा म्यार दूजा इस करके नहीं छापदे कि उन्हां दे अंक निश्चित ने उन्हां निश्चित अंकां विच निश्चित चीज़ां ही छप सकदियां
ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੈਨੂਇਨ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ। ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਹ ਆ ਕਿ ਉਹਦੇ ਵੱਟੇ ਪੈਸੇ ਮੰਗਦੇ ਹੋਣੇ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਯੰਗ ਤੁਹਾਡੇ ਸਕਾਲਰ ਨੇ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਰਲ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਨਵੇਂ ਮੈਗਜ਼ੀਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਆਪਣੇ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਨੂੰ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਨਵੇਂ ਮੈਗਜ਼ੀਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ। ਰਹੀ ਗੱਲ ਰੈਫਰੈਂਸ ਦੀ ਕਿ ਰੈਫਰੈਂਸ ਹੈਗਾ, ਨਿਸ਼ਚੈ ਹੀ ਸਾਇੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੈਫਰੈਂਸ ਹੈਗਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਵੀ ਮੈਗਜ਼ੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਸਾਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਨੀ ਚਿਰ ਆਰਟੀਕਲ ਛਪਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਉਹਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਗਾਈਡ ਕੋਮਨੀਕੇਟ ਨਾ ਕਰੇ, ਫਸਟ ਆਥਰ ਕੋਮਨੀਕੇਟ ਨਾ ਕਰੇ ਉਨੀ ਦੇਰ ਜਾਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਸੋਸ਼ਲ ਸਾਇੰਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਗਾਈਡ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਗਾਈਡ ਨੇ ਜੇ ਰਿਕਮੈਂਡ ਕਰਿਆ ਤਾਂ ਉਹ ਜਾਂਦਾ। ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਕਿ ਜਿਹੋ ਜਿਹੀ ਤੁਹਾਡੀ ਰੁਚੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਲ ਜੋੜ ਹੁੰਦਾ। ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਰੁਚੀ ਖੋਜ ਵੱਲ ਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਖੋਜੀਆਂ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹੋਵੋਗੇ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਰੁਚੀ ਨਹੀਂ ਖੋਜ ਵੱਲ, ਰੁਚੀ ਨਹੀਂ ਖੋਜ ਵੱਲ, ਤੇ ਖੋਜ ਦਾ ਆਰਟੀਕਲ ਲੈ ਕੇ ਕਿਸੇ ਖੋਜੀ ਕੋਲ ਜਾਓਗੇ ਕਿ ਲਓ ਆ ਮੇਰਾ ਆਰਟੀਕਲ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰ ਦਿਓ, ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਰੂਗਾ ਆਰਟੀਕਲ ਨੂੰ ਠੀਕ, ਤਾਂ ਹੀ ਕਰੂਗਾ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਨੇੜਤਾ ਹੋਊਗੀ, ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਹੋਊਗਾ। ਤਾਂ ਨਿਸ਼ਚੈ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਜਾਣ ਪਛਾਣ, ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਦੋਸਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਨੇੜਤਾ ਬਣਾਓ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਖੇਤਰ ਦੇ ਮਾਹਰ ਨੇ। ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਲੈਂਥ ਕਿੰਨੀ ਹੋਵੇ। ਦੇਖੋ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਇਹ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਮਿਆਰੀ ਰਸਾਲੇ ਨੇ ਉਹ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਫਾਰਮੈਟ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਆਰਟੀਕਲ ਆ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਪੇਜਾਂ ਦਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਉਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ 10 ਪੇਜਾਂ ਦਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, 14 ਪੇਜਾਂ ਦਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, 18 ਪੇਜਾਂ ਦਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਫਲਾਨੇ ਫੌਂਟ ਵਿੱਚ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਧਮਕੀ ਸਪੇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਉੱਥੇ ਦੱਸੀ ਹੋਈ ਆ। ਪਰ ਤੁਹਾਡਾ ਆਰਟੀਕਲ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਲੰਮਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਨਿਰਭਰ ਕਰਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਆਰਟੀਕਲ ਦੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਰਿਸਰਚ ਪੇਪਰ ਦੀ ਨੋਈਅਤ ਕੀ ਆ, ਉਹਦੀ ਨੇਚਰ ਕੀ ਆ, ਉਹ ਕਿਸ ਕਿਸਮ ਦਾ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ PhD ਦਾ ਥੀਸਿਸ ਆ ਉਹ ਤਾਂ 2 ਪੇਜਾਂ ਦਾ ਦੇ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਪਰ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਆਈਨਸਟਾਈਨ ਦੀ ਖੋਜ ਕੀ ਆ, E=mc² E ਫੋਰ ਐਨਰਜੀ, M ਫੋਰ ਮਾਸ, C ਫੋਰ ਵੈਲੋਸਿਟੀ, MC² ਬਸ ਇੰਨੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਹੀ ਨਿਬੜ ਗਈ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਲਈ ਐਂ ਨਿਰਧਾਰਤ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ 8 ਪੇਜਾਂ ਦਾ ਜਾਂ 10 ਪੇਜਾਂ ਦਾ ਜਾਂ 12 ਪੇਜਾਂ ਦਾ, ਇਹ ਨਿਰਧਾਰਤ ਤਾਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨਾਲ ਹੋਣਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਹੀ ਆ ਉਹ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋਊਗੀ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋਊਗੀ, ਜਾਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨੇ ਨਿਰਧਾਰਤ ਕਰਨਾ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਭੇਜਣਾ ਉਹ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਕੀ ਹੈ, ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਨੀਮਮ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਕੀ ਹੈ। ਔਰ ਅਗਲਾ ਤਰੀਕਾ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਬੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਸਿੱਖਣਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਸੌਖਾ ਤਰੀਕਾ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਰਸਾਲੇ ਪੜ੍ਹੋਗੇ, ਮੈਗਜ਼ੀਨ ਪੜ੍ਹੋਗੇ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਰਿਸਰਚ ਮੈਗਜ਼ੀਨ ਪੜ੍ਹੋਗੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜੂਗਾ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਉਹੋ ਜਿਹੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਲਓ। ਘਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਿੱਡਾ ਕੁ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, 500 ਗਜ਼ ਦਾ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ 400 ਗਜ਼ ਦਾ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ 200 ਗਜ਼ ਦਾ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੈ? ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਦੇ ਵਹਿਨੇ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪਾਏ ਹੋਣੇ ਆਪਾਂ ਪਾ ਦਿੰਦੇ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਰਿਸਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਐਂ ਕਰ ਲਓ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਲੋਕ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਲਓ, ਕਿ ਜੇ ਦੂਜਿਆਂ ਦੇ ਹੈਗੇ ਆ 14 ਪੇਜ ਦਾ ਤੁਸੀਂ 14 ਪੇਜ ਦਾ ਲਿਖ ਲਓ, ਦੂਜਿਆਂ ਦੇ 12 ਪੇਜ ਦਾ ਲਿਖਿਆ ਤੁਸੀਂ 12 ਪੇਜ ਦਾ ਲਿਖ ਲਓ। ਤੇ ਲੈਂਥ ਬਾਰੇ ਵੈਸੇ ਤੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਰਗੂਮੈਂਟ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਓਨਾ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਖੋਜ ਦਾ ਮਿਆਰ ਉੱਚਾ ਨੀਵਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ 5 ਪੇਜ ਲਿਖਿਆ ਕਿ 50 ਪੇਜ ਲਿਖੇ, ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਇੱਕ ਇਹ ਕਿ ਮੈਗਜ਼ੀਨ ਦੀ ਜਿੰਨੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਓਨਾ ਲਿਖੋ, ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਆਰਗੂਮੈਂਟ ਆ, ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜਾ ਥੀਸਿਸ ਆ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਪੇਜਾਂ 'ਚ ਨਿਬੜਦਾ, ਇਸ ਗੱਲ ਨੇ ਲੈਂਥ ਨਿਰਧਾਰਤ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਆਰਟੀਕਲ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜੇ ਰੈਫਰੈਂਸਸ ਨੇ ਉਹ, ਦੇਖੋ ਮੋਟੇ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਨਾ ਇੱਕ ਗੱਲ ਆਪਣੀ ਮੰਨਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਆਰਟੀਕਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੈਫਰੈਂਸ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਦੇ ਦੇਈਏ, ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕੋਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਕੀ ਦੇਣ ਕੋਡ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਕੋਡ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਰਨਾ, ਕਿਉਂ ਕੋਡ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਕਿਉਂ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕੋਡ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਤਾਂ ਕੋਡ ਕਰਨ ਦਾ ਇਹ ਤਰੀਕਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਰਿਸਰਚ ਪੇਪਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਫੁੱਟਨੋਟ ਜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਕੁਛ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਕੁਛ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਰੈਫਰ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਰੈਫਰ ਕਰਨਾ।
रेफर इस करके किया जाता है कि जहां जी गल कह रहे हैं वह गल नोक मन नहीं रहे। तुम कहना कि फलाना नहीं मानता, ढिमका नहीं मानता, औंका नहीं मानता, मेरा थीसिस आ है, तुम उन्होंने ता रैफर करते हैं। जहां तुम कहने कि जी मेरी गल आ सच्ची है क्योंकि फलाना भी इन सच्चा कहता, ढिमका भी सच्चा कहता, औंका भी सच्चा कहता, ज खंडन जन रैफरेंस की है कि जी डिनाई करना है जहां तुम आपके पक्ष च भुगता है रैफरेंस देना है। फिर रैफरेंस दिता कि जाए, रैफरेंस उस व्यक्ति का दिता जाए कि जोड़ा उस खेत्र का माहर है, जोड़ा उस खेत्र का माहर है। रैफरेंस एवें नहीं कि कोई भी किताब चक ली तो वो रैफरेंस देता, रैफरेंस तुम्हें देना है कि जो उस खेत्र का माहर है, जोड़ा उस खेत्र का मनिया दन्या है, जिन्हों अंग्रेजी कहा जाता है कि जोड़ा अथॉरिटी है, जोड़ा अथॉरिटी है, जोड़ा अथेंटिक है, जोड़ा प्रमाणिक है, जोड़ा अधिकारी है, जोड़ा प्रमाणिक है, जोड़ा अधिकारी है, वह देना। जो तुम फोकलोर से काम करना है, लोकधारा के उत्ते काम करना है, तो निश्चय ही तुम बंजारा बेदी की दोगे, तुम निश्चय ही मैं कि फिर कनैल सिंह सिंह दोगे, तुम नाहर सिंह दोगे, तुम भुपिंदर सिंह खैरा दोगे। पर जे मतलब कि हुण तुसी इकोनॉमिक्स की गल करनी है, तुसी अमृत्या सेन नूं दोगे, तुसी मनमोहन सिंह नूं दोगे, तुसी एच के मनमोहन सिंह नूं दोगे, तुसी सुच्चा सिंह गिल नूं दोगे, तुसी निर्मल सिंह आजाद नूं रैफर करोगे, तुसी ज्ञान सिंह नूं रैफर करोगे। तो जे तुसी उन्हां अधिकारी विद्वानों की गल करोगे जिहड़े उस खेत्र के विद्वान हो गए आ, तो निश्चय ही इस गल नाल रैफरेंस ही गया। अगली गल के इनिशिएटिव शुरुआत कितों करिए, देखो एवें अपना जी गलबात है ये कि ना हो जाए कि आप एक मोटिवेशनल लैक्चर बन जाए। मोटे जे तौर पर यह कि जो थोड़े अंदरों कुछ नहीं उठ रहा तो फिर उठाने लई जिहड़ा तो अंदरों उठता है वह बंद तो कोई जरूरत नहीं पैंदी, अपने आप ही है। इधर तुहाडे इलाके दे विच एक सुभाष परिहार रहिंदा, उहनूं किसी ने नहीं आख्या कि तू पुराणियां इमारतां लभदा रहि, लभदा रहिंदा, फोटोआं खिच खिची जांदा, किसी ने नहीं आख्या, जी करदा उहदा। जे तुहाडा जी नहीं करदा, टारगेटड है कि मैं तो इस करके करना है कि मैनूं इहदे नाल प्रमोशन मिलनी है, मैं इस करके करना है कि मैनूं ये नाल तरक्की मिलनी है, मैं इस करके करना है कि मैनू आख्या है मेरे गाइड ने, मेरे प्रिंसीपल ने, मेरे अध्यापक ने, मेरे इंस्टीट्यूट हैड ने मैनू आख्या मैं करना है। तो फिर वो तुम इस तरह प्लैन बनाओ कि भाई कुछ हो जाए, मैं साल दे विच एक रिसर्च पेपर करना करना, मैं छे महीने च एक रिसर्च पेपर करना करना, टाइम बाउंड करो, उस टाइम बाउंड दे लई तुम कोशिश करो। हाल की घड़ी जिन्नियां गल्लां तुसीं कीतियां सी मैं उन्हां दे प्रसंग च गल कीती, तुसीं कुछ होर गल्लां करोगे मैं कुछ होर गल्लां नूं तुहानूं रिस्पोंड करांगा। मैनूं हजे तक यह नहीं समझ आई कि तुहाडी समस्या की आ कि क्यों नहीं खोज करदे। आए तो जिहड़ियां गल्लां तुसीं दस्सियां ये तो बड़ियां जिहनूं कह सकदे आ निगूणियां गल्लां, हाल की घड़ी तो निगूणियां गल्लां। मैनूं जिहड़ी गल लगदी है बेसिकली ये कि पंजाब पंजाब साडा पंजाब जिहड़ा गंदला जां कंदला हो चुका है, जिहनूं रंगला बनाउणा चाहुंदे आ साडी अज दी सरकार, जिहनूं रंगला बनाउण दी गल कर रही है, उस समय जिहड़ी तुहाडी ज़्यादा टीचर्स दी जिहड़ी एज आ मेरा ख्याल आ उह 25 तों 45 दे दरमियान होगी जिहड़े इत्थे बैठे ने, एक वड्डी निराशा दे आलम विच ने। ते निराशा दा उहदा कारण इह है कि जिस तर्ज दी जां जिस किस्म दी समाज विच तरक्की चाहुंदे सी, जिस किस्म दी नौकरी, जिस किस्म दी समाज दे विच उह उन्नति चाहुंदे सी, उस किस्म दी प्राप्त नहीं है। पर उस नूं बदलण लई असीं की कर रहे हैं, ते जिहड़ा उह बदलण लई करना है वो हर बंदा हाथ दे विच तलवार लेके लड़ाई नहीं कर सकता, हर बंदा जेड़ा वो हाथ च दाती लेके फसल की कटाई नहीं कर सकता। तुहाडे जिम्मे हुण की लग्या, तुहाडे जिम्मे तो यही लग्या ना कि तुसी पढ़ाओ ते खोज करो, क्रिएट द नॉलेज एंड डिसेमीनेट द नॉलेज, ज्ञान नूं उत्पादन करो, ज्ञान नूं पैदा करो ते ज्ञान अगे।
तो पहला जिहड़ा पड़ाव ज्ञान उत्पादन दा, दूजा जिहड़ा पड़ाव ज्ञान वंडण दा। ज्ञान वंडण वाला काम क्योंकि सिलेबस निर्धारित पीरियड निर्धारित ज्ञान वंडण वाला तुसीं काम कर रहे हैं। जिहड़ा ज्ञान उत्पादन वाला काम वो तुसीं करो। जे ज्ञान उत्पादन वाला काम करोगे तुहानूं चंगा लगेगा, अच्छा लगेगा, वधिया लगेगा। समय चो समा ही कढ़ना पवेगा, प्रोजेक्ट बना के टारगेट बना के ही काम करना पवेगा, लगातार काम करना पवेगा। हौली हौली तुहानूं आके उस काम दे विच्चों आनंद भी आउण लगेगा, तुहानूं इनसेंटिव भी मिलण लगेगा, तुहानूं चंगा भी लगण लगेगा। तुसीं कुछ होर गलबात करोगे तां आपां होर गल्लां करांगे। हाँ जी, बहुत वधिया गल। हाँ जी, स्टैंडर्ड क्यों गिर रहा है? अच्छा जी, हाँ जी। दूसरा क्वेश्चन है, जो आप रिसर्च करी है अपने जो रिजल्ट आए ने वो रिजल्ट ओपोजिट आए ने जो अपना इंडिया दे विच सारीयां रिपोर्ट्स कह रही हैं। सानू ये कहा जाता है कि तुसी आपके जेडे रिसर्च ने या रिजल्ट ने उन्हें मैनिपुलेट करके तुसी ओदे अकॉर्डिंग ही इन्हां नूं प्रेजेंट करदे हो। वेरी सीरियस क्वेश्चन। दुनिया भर दे विच हो रही जिहड़ी खोज आ उहदे बारे मैं खोज दे प्रति खासा उत्साही सी, ते मैनूं खोज दे बारे बहुत लगदा सी कि असी जल्दी ही जिहड़े कुदरत दे अणछुपे भेद आ उहनां नूं अनफोल्ड कर लांगे, उहनां नूं अनअर्थ कर लांगे, उहनां नूं लभ लवांगे। ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਲਦੀ ਹੀ ਅਸੀਂ ਹੱਲ ਕਰ ਲਵਾਂਗੇ। ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਅੱਜ ਤੋਂ ਕੋਈ 10 ਕੁ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਤੱਕ, ਜਵਾਨੀ ਵੇਲੇ ਤੋਂ ਹੀ 10 ਕੁ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਕਿ ਖੋਜ ਬਹੁਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਪਿਛਲੇ 5 ਕੁ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਤੀਬਰ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਖੋਜ ਉਸ ਪੱਧਰ ਦੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ ਜਿਸ ਪੱਧਰ ਦੀ ਖੋਜ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਆਰਗੂਮੈਂਟ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਬਣਿਆ ਉਹ ਇਸ ਗੱਲ ਨਾਲ ਆਰਗੂਮੈਂਟ ਬਣਿਆ ਕਿ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਲੱਭ ਸਕੇ ਕਿ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਬ੍ਰਹਿਮੰਡ ਹੈ ਇਹ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਫੈਲਿਆ ਹੋਇਆ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਇਹ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਦੂਰ ਤੱਕ ਫੈਲਿਆ ਹੋਇਆ, ਸਾਡੀਆਂ ਗਲੈਕਸੀਆਂ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਦੂਰ ਤੱਕ ਫੈਲੀਆਂ। ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਚੰਦ 'ਤੇ ਰਾਕਟ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਬੰਦਾ ਤਾਰਿਆ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਂਬੜਾਂ ਪਾਈਆਂ, ਪਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਅਜੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕੁਝ ਘੱਟ ਹੀ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇਹ ਬ੍ਰਹਿਮੰਡ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਫੈਲਿਆ ਹੋਇਆ। ਚਲੋ ਇਹ ਵੱਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ। ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਸਮੱਸਿਆ ਆਈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਮਝਦੇ ਸੀ ਕਿ ਵਾਇਰੋਲੋਜੀ 'ਚ ਸਾਡੀ ਇੰਨੀ ਕੁ ਪਕੜ ਹੋ ਗਈ ਆ ਕਿ ਕੋਈ ਜੇ ਨਿਕਲੂਗਾ ਕੋਈ ਵਾਇਰਸ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੀ ਨੱਪ ਦਾਂਗੇ। ਕੋਰੋਨਾ ਕਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਉਹ ਹਜੇ ਵੀ ਤੁਰਿਆ ਫਿਰਦਾ, ਕਿਵੇਂ ਰੂਪ ਬਦਲ ਜਾਂਦਾ। ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਸਾਇੰਸ ਵਾਲੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਸਾਇੰਸਦਾਨ ਉਹ ਲਗਭਗ ਫੇਲ ਨੇ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਕਿ ਖੋਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕਿੱਥੇ ਆਈ ਵੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੀ ਖੋਜ 1700 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਈਵਨ 1650 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 1650 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਖੋਜ 1950 ਤੱਕ ਜਾਂ 1980 ਤੱਕ 90 ਤੱਕ ਛਾਲਾਂ ਮਾਰਦੀ ਵੱਧ ਰਹੀ ਸੀਗੀ, ਨਵੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਸੀ, ਉਹ ਇੱਕਦਮ ਹੀ ਕਿਉਂ ਬੰਦ ਹੋ? ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਵੱਡੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਲੱਗੀ ਕਿ ਹੁਣ ਖੋਜ ਵਿਅਕਤੀ ਦੀ ਨਹੀਂ ਰਹੀ, ਖੋਜ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਦੀ ਹੋ ਗਈ। ਤੇ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹੜੇ ਐਫਰਟ ਪਾਉਂਦੇ ਸੀ, ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਨਿਊਟਨ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਬੋਰ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਐਡਮ ਸਮਿਥ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਉਹ ਬੰਦੇ ਹੀ ਕਿਤੇ ਖਤਮ ਹੋ ਗਏ। ਉਹਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟਸ ਆ ਗਏ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਹਾਰਵਰਡ ਸਕੂਲ ਦੀ, ਇਹ ਹਾਰਵਰਡ ਦੀ ਆ, ਇਹ ਆਕਸਫੋਰਡ ਦੀ ਥਿਊਰੀ ਆ, ਇਹ ਫੋਰਡ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਦੀ ਥਿਊਰੀ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਥਿਊਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟਸ ਦੀਆਂ ਆ ਗਈਆਂ। ਬੰਦੇ ਦੀ ਐਫਰਟ ਪਿੱਛੇ ਪੈ ਗਈ, ਮੁਨਾਫੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਮੁਨਾਫਾ ਕਾਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਊਗਾ, ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਡੇ ਲਈ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਹੋ ਗਈ। ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਦੋਸਤ ਹੈਗਾ ਡੈਨਮਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸ੍ਰੇਸ਼ ਰਤਨ, ਉਹ ਖੋਜ ਕਰਦਾ ਬੁਢਾਪੇ 'ਤੇ, ਬੁਢਾਪੇ 'ਤੇ ਖੋਜ ਕਰਦਾ।
ਤੇ ਬੁਢਾਪੇ ਤੇ ਖੋਜ ਕਰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਪੈਸਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਫੰਡਿੰਗ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀਗੀ ਖੋਜ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ। ਹੁਣ ਉਹਨੇ ਫੰਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ ਖੋਜ ਕਰਨ ਲਈ, ਉਹਨੇ ਖੋਜ ਕਰਨ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਕੀ ਲੱਭਿਆ? ਉਹਨੇ ਖੋਜ ਕਰਨ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਲੱਭਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ 100 ਸਾਲ ਪਾਰ ਕਰ ਗਏ ਸੀਗੇ, ਸੈਂਚਰੀ ਪਾਰ, ਏਜਿੰਗ ਤੇ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਬੁਢਾਪੇ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ 100 ਸਾਲ ਪਾਰ ਕਰ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹਨੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਖੂਨ ਦੇ ਸੈਂਪਲ ਲਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਨੋਮ ਸਟੱਡੀ ਕੀਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕ੍ਰੋਮੋਸੋਮਸ ਦੀ ਸਟੱਡੀ ਕੀਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਉਹਨੇ ਇਹ ਜਾਣਿਆ ਕਿ ਨਾ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨਸਲ ਨਾਲ ਇਹਦਾ ਸੰਬੰਧ ਆ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਰਹਿਣ ਸਥਾਨ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਆ, ਇਹਦਾ ਸੰਬੰਧ ਤਾਂ ਮਨ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਆ ਕਿ ਉਹ ਬੰਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਮਰ ਲੰਮੀ ਉਮਰ ਜਿਉਂਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਟਾਰਗੇਟ ਬਣਾ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ। ਇਹ ਉਹਦੀ ਖੋਜ ਹੋਈ, ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ ਆਇਆ, ਨਾ ਕਿ ਉਹ ਕੰਪਨੀ ਕਹਿੰਦੀ ਕਿ ਕੋਈ ਟੀਕਾ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਟੀਕਾ ਲਾਈਏ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹੈਗਾ ਉਹਦੀ ਉਮਰ 10 ਸਾਲ ਬਣ ਜਾਏ। ਕੰਪਨੀ ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ 'ਚ ਰੁਚੀ ਆ ਕਿ ਕੋਈ ਟੀਕਾ ਹੋਵੇ ਅਸੀਂ ਵੇਚੀਏ। ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਭਾਈ, ਲੋਕ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਐਟੀਟਿਊਡ ਰੱਖਣ, ਚੰਗੇ ਵਾਤਾਵਰਨ 'ਚ ਰਹਿਣ, ਖੁਸ਼ ਰਹਿਣ, ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ। ਕੰਪਨੀ ਕਹਿੰਦੀ ਸਾਡੀ ਇਹ 'ਚ ਕੋਈ ਦਿਲਚਸਪੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਦੀ ਫੰਡਿੰਗ ਬੰਦ ਕਰਤੀ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਖੋਜ ਆ ਉਹਨੂੰ ਮੁਨਾਫਾ ਅੱਗੇ ਲਿਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹਨਾਂ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਖੋਜ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੇ ਮੁਨਾਫਾ ਵਧੇਰੇ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ ਮੁਨਾਫਾ ਘੱਟ ਆ ਉੱਥੇ ਖੋਜ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ। ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ 'ਤੇ ਖੋਜ ਹੋਈ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਟੀਬੀ ਬਾਰੇ ਖੋਜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਟੀਬੀ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ, ਉਹ ਪੈਸੇ ਦੇ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਜਿਹੜੀ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਆ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹਾਰਟ ਅਟੈਕ ਆ ਉਹ ਅਮੀਰਾਂ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਆ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਖੋਜ ਹੋ ਰਹੀ ਆ। ਹੁਣ ਉਸ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਲੜਕੀ ਨੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇੱਕ ਸਾਡੇ ਲਈ ਨਵੀਂ ਚੁਣੌਤੀ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵਿਸ਼ੇ 'ਤੇ ਖੋਜ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਹਾਈਪੋਥੀਸਿਸ ਬਣਾਇਆ ਉਹ ਗਲਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਸਾਡਾ ਗਾਈਡ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਤੂੰ ਗਲਤ ਹਾਈਪੋਥੀਸਿਸ ਨੂੰ ਫਿਰ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਦੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਤੂੰ ਡਾਟਾ ਨੂੰ ਮੈਨੂਪੁਲੇਟ ਕਰ ਲਾ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਡਾਟਾ ਮੈਨੂਪੁਲੇਟ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ, ਇਹ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਧੋਖਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਧੋਖਾ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਰਿਜ਼ਲਟ ਤੁਹਾਡੇ ਹੋਰ ਪਾਸੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹੋਰ ਦੇ ਰਹੇ ਆ। ਅਫਸੋਸ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਇਹ ਡਾਟਾ ਮੈਨੂਪੁਲੇਸ਼ਨ ਸਿਰਫ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ 'ਚ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਵਰਲਡ 'ਚ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਵਰਲਡ ਚ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਵਰਲਡ ਵਾਈਡ ਸਾਇੰਸ ਦੀ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਬਣ ਰਹੀ ਆ ਕਿ ਲੋਕ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿ ਡਿਗਰੀ ਲੈਣ ਲਈ ਆਪਣੇ ਡਾਟੇ ਨੂੰ ਫੇਕ ਡਾਟਾ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਦੁੱਖ ਹੋਇਆ ਕਿ ਬਹੁਤ ਦੋ ਮੇਰੇ ਨੇੜੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਨੇ, ਨੇੜੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਨੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕ ਸਾਇੰਸ ਦਾ ਇੱਕ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਦਾ, ਉਹ ਦੋਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਰਿਸਰਚ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਬਣਾਇਆ ਸੀ PhD ਲਈ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਡਾਟਾ ਉਹ ਪ੍ਰੂਵ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਗਾਈਡ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਡਾਟਾ ਮੈਨੂਪੁਲੇਟ ਕਰ ਲਓ, ਅਤੇ ਡਾਟਾ ਅਸੀਂ ਮੈਨੂਪੁਲੇਟ ਕਰ ਲਿਆ ਅਤੇ ਦੋਵੇਂ ਡਿਗਰੀਆਂ ਲੈ ਗਏ। ਜਿੱਦਣ ਉਹ ਡਿਗਰੀਆਂ ਲੈ ਗਏ ਪੂਰੇ ਖੁਸ਼ ਸੀ, ਐਂ ਟੋਪੀਆਂ ਜਾਂ ਛਾਲ ਰਹੇ ਸੀ। ਤੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਦੋਂ ਬਹੁਤ ਉਦਾਸ ਹੋਇਆ ਵੀ ਉਸ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਡਿਗਰੀ ਲੈ ਗਏ ਜਿਹੜੀ ਝੂਠ ਹੈ, ਡਾਟਾ ਮੈਨੂਪੁਲੇਸ਼ਨ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਅਪਰਾਧ ਆ। ਡਿਗਰੀ ਲੈਣ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ, ਪਰ ਮੇਰੀ ਇਹ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਆ ਕਿ ਖੋਜ ਨਾ ਕਰੋ ਜੇ ਡਾਟਾ ਮੈਨੂਪੁਲੇਟ ਕਰਨਾ, ਨਾ ਖੋਜ ਕਰੋ। ਪਿੱਛੇ ਰਿਸਰਚ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੇ ਇੱਕ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜੇ ਡਾਟਾ ਗਲਤ ਵੀ ਹੈ, ਜੇ ਥੀਸਿਸ ਗਲਤ ਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਹਾਈਪੋਥੀਸਿਸ ਗਲਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਵੀ ਡਿਗਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ। ਹਾਈਪੋਥੀਸਿਸ ਤੁਹਾਡਾ ਗਲਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਵੀ ਡਿਗਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ। ਕਿਉਂ ਡਿਗਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ? ਕਿ ਬੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ 5 ਸਾਲ ਲਾ ਤੇ, ਗੱਲ ਗਲਤ ਹੋ ਗਈ ਬਸ ਉਹ ਦੱਸ ਦੂਗਾ ਕਿ ਭਾਈ ਇਸ ਰਾਹ ਨਾ ਜਾਓ। ਮੰਨ ਲਓ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਮੁਕਤਸਰ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕੀ ਰਾਹ ਹੈ ਮੁਕਤਸਰ ਦਾ, ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਸਿੱਧੀ ਸੜਕ ਪੈਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਦੀ ਜਾਣਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਥੋਂ ਮਲੋੜ ਜਾਂਦਾ, ਮਲੋੜ ਤੋਂ ਮੁਕਤਸਰ ਜਾਂਦਾ। ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਇਹ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣ ਮੁਕਤਸਰ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ, ਚਾਹੇ ਕਿਵੇਂ ਮਰਜ਼ੀ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਇਹੀ ਰਾਹ ਸਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਗਲਤ ਗੱਲ ਆ, ਸਹੀ ਰਾਹ ਤਾਂ ਦੁੱਧੇ ਵੇਚਦੀ ਆ, ਨਾ ਕਿ ਮਲੋਟ ਵੇਚਦੀ। ਪਰ ਜਿਵੇਂ ਇਹ ਵੀ ਲਿਖ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਭਾਈ ਮੈਂ ਗਲਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮਲੋਟ ਵੇਚਦੀ ਗਿਆ, ਉਹ ਰਾਹ ਗਲਤ ਆ, ਇਹ ਵੀ ਖੋਜ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਇਹ ਵੀ ਖੋਜ ਆ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਖੋਜ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਗਲਤ ਕਹੋਗੇ ਇਹੀ ਰਾਹ ਸਹੀ ਆ।
पर बाद दे विच कुछ बंदे ने कहा कि इउं तां लोक एक फेक हाइपोथीसिस बनाया करनगे, बाद च कह दिया करनगे जी मैं तां गलत राह ते चल गया, लिओ मैनूं डिग्री तो फड़ाओ। ਤੁਹਾਡੀ ਐਫਰਟ ਤਾਂ ਸੱਚੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਐਫਰਟ ਵੀ ਨਾ ਜੇ ਸੱਚੀ ਹੋਈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਜੇ ਐਫਰਟ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਟਰੂ ਨਹੀਂ ਗੀ, ਐਫਰਟ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਜੈਨੂਅਨ ਨਹੀਂ ਗੀ, ਤਾਂ ਇਹ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਬੜੀ ਇਹ ਵਾਜਬ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਡਾਟਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਮੈਨੂਪਲੇਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਿ ਕੁਛ ਕੰਪਨੀਆਂ, ਕੁਛ ਬੰਦੇ, ਕੁਛ ਟੀਚਰ ਇਸ ਮਾੜੇ ਕੰਮ 'ਚ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਲਿਆਓ ਕਿਹੜਾ ਡਾਟਾ ਬਣਾਉਣਾ, ਹੁਣੇ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋਸ਼ਲ ਸਾਇੰਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਕਮਰਸ, इकोनॉमिक्स, बिजनेस मैनेजमेंट, फाइनेंस, ये जड़ा तुसी एक हाइपोथीसिस बनाने वो वेरिएबल बनाने, वेरिएबल बनाने कि केड़ा वेरिएबल अप जा रहा केड़ा डाउन जा रहा। तो हुंदा की आ कि कंप्यूटर के उपर जो सॉफ्टवेयर के पाते हैं तो हाथ ना चक चक के वह जी कारवा वह सीधी विंगी कर लेंगे। मेरा ख्याल आ कि यह उड़ा ही वड्डा अपराध आ, उड़ा ही वड्डा अपराध आ जिन्ना वड्डा कोई होर अपराध आ। डेटे नूं गलत ढंग नाल मैनुपुलेट करके डिग्री लैनी, क्योंकि वो जो तुहाडा काम आ वो लाइब्रेरी च पिया रहना, वो जो काम आ तुहाडा वो शोध गंगा ते पिया रहना, वो जो काम आ तुहाडा उस दे उत्ते भटक के होर पता नहीं किन्नियां ने भटकना। तो मैं इहनूं सुजैसट नहीं करदा। एनी अदर क्वेश्चन या कोई ऑब्जर्वेशन, जरूरी नहीं कि क्वेश्चन ही होवे। सर मेरे को टाइटल बारे थोड़ा जरूर दसो कि टाइटल किवें होना चाहिए और किवें फिक्स करना चाहिए। ओने ही टाइम लाना चाहिए जितना टाइम तुसी अपने पहले बच्चे दे नाम लगा। सर मेरे को असी जदों किसी निजी चीज च इनवॉल्व होंगे कि बच्चे का ना रखना कि सोचते हैं, तो जो तुम अपने रिसर्च पेपर का टाइटल का ना रखना उदों भी कि सोचना चाहिए, बहुत सोचना चाहिए टाइटल दे विच की कुछ होना चाहिए। सब तो पहली गल तो यह कि जो टाइटल आ वह बड़ा ही स्पष्ट होना चाहिए, क्लीयर होना चाहिए कि तुसी इस रिसर्च पेपर विच की कीता है। कलैरिटी उहदा पहला शर्त, कलैरिटी फर्स्ट, स्पष्टता सैकेंड। सैकेंड है कि वह ये जरूर दसे कि वह उहदे विच की है, पर वह संखेप होवे, वो शॉर्ट होवे। साढ़े जिहड़े हुण आए प्रोफेसर अरविंदो, वो जो तो बहुत लम्मा हुंदा ना कोई टाइटल तो उदों उहनूं रिजैक्ट कर देंदे, कहिंदे भी जिहनूं हले अपना टाइटल छांटना नहीं आया वो अगे खोज की करूगा। दो दो तीन तीन लाइनां दे टॉपिक नहीं, वो कहिंदे कि टॉपिक आ जिहड़ा वो सीधा ना होना चाहिए। राजमहेंद्र प्रताप सिंह राणा, हाँ एडा लम्मा ना नहीं, छोटा ना जिम्मे मूँह से चढ़न वाला ना, छोटा ना चाहिए। पर हुण इह दोनों गल्लां दे विच इक बड़ी प्रॉब्लम है कि मैं पहला कहा कि ना छोटा होना चाहिए, दूजी गल कहा कि स्पष्ट होना चाहिए। जिहड़ी छोटी चीज होंदी उह स्पष्ट नहीं होंदी, जिहड़ी स्पष्ट होंदी उह लम्मी हो जांदी। हुण इह दोहां दे विच तालमेल बिठाउणा है कि जिहड़ा तुहाडा टाइटल आ, जिहड़ी तुसीं खोज दा विशा चुणिया हैगा उहदे बारे स्पष्ट भी होवे ते छोटा भी होवे। ते छोटा ते स्पष्ट करन दे लई जरूरी इस गल दा हुंदा कि तुहानूं उस विषय की टर्मनालोजी, उस विषय की कंसैप्चुअल टर्मनालोजी आउंदी होवे। जे कंसैप्चुअल टर्मनालोजी आउंदी है फिर तुसीं गल स्पष्ट कर दिंदे। कई बार की है कि कई कई दिन तुसी भटकते रहने। मैं एक विद्यार्थी टॉपिक देता कि पंजाबी गीतां विच, पंजाबी गीतां दे विच गैंगस्टर दी ग्लोरीफिकेशन, ओ जट मूहरे खाड़कू खड़ा, जट ऐ कर दू वो कर दू, मैं बंदूक लैके आ जाऊं, मैं रफलां कर दू, उत्थे सत्त रफलां फड़ियां गईयां, उत्थे अठ फड़ियां गईयां, मैं ऐ कर दू, मैं आ कर दू। तुसी सारे की मैं क्या भी ग्लोरीफिकेशन है, जिहड़ी खलनायक दी ग्लोरीफिकेशन, पंजाबी गाणियां विच खलनायक दी ग्लोरीफिकेशन।
मैं लगता है कि सानू साल ग्लोरीफिकेशन की पंजाबी लभदियां लांगे। ये ग्लोरीफिकेशन की कही चमकाउणा वड्याउणा पचाउणा की करिए, पर तुहाडे कोल होर कोई राह नहीं कि तुसी मतलब कि उहदे ते टक्करां मारो, सीनियर नाल सलाह करो, दोस्तां नाल सलाह करो, सब्जेक्ट मारा नाल सलाह करो, लोकां दी राय लो, आप दिमाग वार वार लाओ, लिख के वेखो, कट दिओ। सो जे तुसी इह समझो कि एक बंदा आऊगा कितों लैक्चर करन, उह एक दिन दे विच पहलां तां सानूं टॉपिक बना दूगा, फिर टॉपिक दे दूगा, फिर उस टॉपिक नूं सानूं सिरलेख दे दूगा, असीं फिर कागज़ पेंसिल लवांगे ते लिख दांगे। ये नहीं है, ये तां आपका दरिया है और तैर के जाना है, कोई तो है ता ही है, टाइम तो है गई, टाइम तो थोड़ा लगूगा, तो टाइम लगूगा तो उसका फ्रूट भी मिलेगा, उसका फल भी मिलेगा। ये भी नहीं कि तुसी टाइम लाया हो तो फिर भी तुहानू रिजल्ट ना मिले, रिजल्ट मिलेगा। सो यही है, स्पष्ट होवे छोटा होवे, सरलेख स्पष्ट होवे छोटा होवे। देखो ये कि भी मुढ़ले तौर पर कि जिहड़ा खोजी बंदा सी, जिहड़ा सियाणा बंदा सी, जिहड़ा क्रिटिक बंदा सी, वह सारा कुछ ही हुंदा सी। जिहड़ा अरिस्टोटल आ वह सैंस का भी बाप आ, वह क्रिटिकल सैंस का भी बाप आ, वह लिटरेचर का भी बाप आ, सारा कुछ ही इको ही बंदा करता। हौली हौली ज्यों ज्यों समाज गुंझलदार होया, विकसित होया, असी वंड कर ली, कंपार्टमेंटलाइजेशन कर ली, डिसिप्लिन बना ले कि ये इकोनॉमिक्स आ, ये सोशियोलॉजी आ, ये आया असी वंड कर ली, वंड कर ली, वंड इन्नी खानेबद्ध हो गई कि हुण असी कहिंदे कि तां इकोनॉमिक्स वाले का खेतर है, तां साहित वाले का खेतर है, बहुत ज़्यादा असी वंड कर ली। पर पिछले कुछ सालों तो यह दोबारा महसूस कर होन लग्या है कि खोज तो ही वधिया हो सकती है जो इंटरडिसिप्लिनरी हो। इंटरडिसिप्लिनरी ये कि मान लो किसी बंदे ने पात्रां दे मनोविज्ञान की स्टडी करनी है, टॉपिक लिटरेचर का, लिटरेचर के जिहड़े पात्र ने उन्हां दे मनोविज्ञान की स्टडी करनी है, तो मनोविज्ञान भी उन्हें आना चाहिए, उन्होंने लिटरेचर का क्रिटिसिजम भी आना चाहिए। बंदे कि अजकल पंजाब की आर्थिक हालत माड़ी क्यों, वो एक कारण मनिया जाता कि पंजाब की आर्थिक हालत इस करके माड़ी हैगी है कि पंजाबी है जिहड़े वो काम नहीं करते, एक दस्या जाता। हुण जिहड़ा ये धारणा हैगी कि पंजाबी काम नहीं करते, पहले तो इसे ही चैलेंज करने की लोड़ है कि पंजाबी काम नहीं करते, ये साढ़े कोई डाटा है सोशियोलॉजिकली, असी कोई काम किया कि पिंड दे विच किन्ने बंदे काम करते हैं, किन्ने बंदे काम नहीं करते, जिहड़े नहीं काम करते क्यों नहीं काम करते, कि उन्होंने काम नहीं मिलता इस करके नहीं काम करते, कि काम मिलता पर वो काम नहीं करते। तो यह इकोनॉमिक्स का भी है मसला, यह समाज का भी मसला है। हुण एक मसला है कि पंजाब के बहुत सारे बंदे है जिहड़े वो पंजाब दे विच कुछ काम नहीं करते, उन्होंने विचों एक काम आ कि सफाई का काम नहीं करते, एक विशेष दो जात ही हैं जिहड़ियां करनगियां, होर कोई जात आ जिहड़ी वो काम नहीं करूगी। हीथरो एयरपोर्ट ते तुसीं देख लो, इंग्लैंड जाके तुसीं, कनेडा जाके देख लो, आराम नाल मशीनां लैके तुरे फिरदे, पंजाब विच वो काम नहीं कर सकते जिहड़ा उत्थे काम कर सकते। हुण इहदा कारण आ जिहड़ा इकोनॉमिक्स नहीं गन रोड, इहदा कारण आ जिहड़ा वो पंजाब दी सोशो कल्चरल उन्हां दी मानसिकता है, जिहड़ी सोशो कल्चरल मानसिकता है वो जो स्टडी करनी है, स्टडी तो आर्थिकता की है पर करनी तुहानू की पवेगी, ये समाज विज्ञान भी आऊगा, ये तुहाडा मनोविज्ञान भी आऊगा। सो इंटरडिसिप्लिनरी बहुत वधिया गल आ, कलैक्टिव जिहड़े प्रोजैक्ट आ बनाउणे चाहीदे आ कि जिहदे विच एक तो वध डिसिप्लिन इनवॉल्व होण। बहुत सारिया गल्लां कि जदों असी गुरबाणी नूं पढ़दे हां असी लिटरेचर दे पॉइंट ऑफ व्यू तो पढ़ते हैं, पर जिहड़ा थियोलॉजिस्ट आ उहनूं वक्खरे पॉइंट ऑफ व्यू तो पढ़ता है। उसे खोज होनी चाहीदी है, करनी चाहीदी है,
ਮੈਨੂੰ ਨਿੱਜੀ ਤੌਰ ਤੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕਦੇ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ। ਉਹਦਾ ਕਾਰਨ ਇਹ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੇਸਿਕਲੀ ਬੀ ਐੱਸ ਸੀ ਮੈਡੀਕਲ ਸੀਗਾ, ਮੈਡੀਕਲ ਦੀ ਬੀ ਐੱਸ ਸੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੀ ਬੀ ਐੱਡ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਬੀ ਐੱਡ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਸਾਈਕਾਲੋਜੀ ਦੀ ਐੱਮ ਐੱਸ ਸੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਵੀ ਕੁਦਰਤੀ ਰੁਝਾਨ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਲੈਂਗੁਏਜ ਵੱਲ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਲਿਟਰੇਚਰ 'ਚ ਆ ਗਿਆ। ਲਿਟਰੇਚਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਦਿਲਚਸਪੀ ਉਹ ਹਜੇ ਵੀ ਸਾਇੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਸਾਈਕਾਲੋਜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਸੋਸ਼ਿਆਲੋਜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਧ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਜਿੰਨੀ ਕਿ ਲਿਟਰੇਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਇਦ ਉਨੀ ਮੁਕਾਬਲਤਨ ਦਿਲਚਸਪੀ ਘੱਟ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਇੰਟਰਡਿਸਪਲਨਰੀ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਲੇ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਇੰਟਰਡਿਸਪਲਨਰੀ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਤੋਂ ਵਧੀਕ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਜਾਂ ਇੱਕ ਤੋਂ ਵਧੀਕ ਟੀਚਰ ਰਲ ਕੇ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਆ ਉਹ ਅਜਿਹਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਬੰਦੇ ਆਏ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਬੈਕਗ੍ਰਾਊਂਡ 'ਚੋਂ ਆ, ਕੰਮ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਖੇਤਰ 'ਚ ਕੀਤਾ, ਰਲ ਕੇ ਵੀ ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਦੋ ਦੋ ਤਿੰਨ ਤਿੰਨ ਜਣਿਆਂ ਨੇ ਰਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟੇਬਲ ਹੀ ਆ ਕਿ ਜੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਤੋਂ ਵੱਧ ਡਿਸਪਲਿਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਜਾਂ ਇੰਟਰ ਡਿਸਪਲਿਨਰੀ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਜਾਂ ਦੋ ਤੋਂ ਵੱਧ ਬੰਦੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਬਣਾ ਕੇ ਜਾਂ ਰਲਾ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਇੱਕ ਨਾ ਮੇਰਾ ਵੀ ਕਹਿੰਦੀ ਆਪਾਂ ਆਬਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਮਾਰਗਦਰਸ਼ਨ ਲੈਣਾ ਹੈ ਕਿ ਐ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇਸ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਵਰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਵੀ ਦੋ ਭਾਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੰਡਿਆ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਹੁਣ ਜੇ ਅਸੀਂ ਆਪਦੇ ਆਪ ਨੂੰ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਸਟੂਡੈਂਟ ਵਰਗ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀਏ ਰਿਸਰਚ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਵੱਡੇ ਗਾਂਹ ਲੈਵਲ ਤੱਕ ਜਾਂਦੇ। ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਵਾਲਾ ਟੀਚਿੰਗ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਆ ਜਾਂਦਾ ਜਾਂ ਇਹ ਇੱਕ ਬ੍ਰਿਜ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਚੁਣੌਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੂੰ ਲਿਟਰੇਚਰ ਨਾਲ ਜੋੜਨਾ ਹੈ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਪ ਵੀ ਖੋਜ ਵੱਲ ਅੱਗੇ ਵਧਣਾ ਹੈ। ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਅਗਲੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਲੰਘ ਗਿਆ ਪ੍ਰਤੀਤ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਗੇ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਬਹੁਤ ਪਿੱਛੇ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਇਹ ਦੋ ਦੋ ਪਾੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਆਪਦੇ ਆਪ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਫਸੇ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮਗਰਲਿਆਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੱਗੇ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਮੂਹਰਲਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੜਿਆ ਜਾ। ਸੋ ਇਹ ਇੱਕ ਮਾਰਗਦਰਸ਼ਨ ਠੀਕ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਦੂਸਰਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਸਰ ਇਹ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਇੱਕ ਖੋਜੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਆਪਣੇ ਵਿਸ਼ੇ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪੂਰੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਪੇਪਰ ਪੜ੍ਹਨ ਜਾਂਦਾ, ਪਰ ਉੱਥੇ ਜਦੋਂ ਦੂਜੀ ਮਤਾ ਦੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਕੋਈ ਵੀ ਇਹ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਪੁੱਛੀ ਜਾਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ, ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਨਸਿਕ ਤੌਰ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਉਹ ਦੁਬਾਰਾ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸੋਚਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਡਰੋਪ ਹੀ ਕਰਦੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਕੀ ਸੀ? ਅੱਛਾ ਹਾਂ, ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਲੀਡਰ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਲੀਡਰ ਆ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਲੀਡਰ ਅੱਗੇ ਚੱਲੇ, ਲੀਡਰ ਅੱਗੇ ਚੱਲੇ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲੀਡ ਕਰੇ। ਪਰ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਲੀਡਰ ਆ ਉਹ ਇੰਨਾ ਅੱਗੇ ਨਾ ਲੰਘ ਜੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੋਕ ਆ ਰਹੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿਸਣੋਂ ਹਟ ਜੇ। ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਬੈਲੈਂਸ ਬਣਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਕਿ ਉਹ ਇੰਨੀਆਂ ਉੱਚੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਸਿਰ ਤੋਂ ਦੀ ਲੰਘ ਜਾਣ ਵਾਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਵੀ ਨਾ ਕਰੇ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੇ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਨਾ ਹੋਣ, ਪਰ ਉਹ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਵਰਗੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਵੀ ਨਾ ਕਰੇ ਕਿ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਲੱਗੇ ਵੀ ਨਾ ਕਿ ਇਸ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਸਿੱਖਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਦਾਹਰਣ ਦਿੱਤੀ ਸੀਗੀ ਪੀ ਕੇ ਟੈਸਟਿੰਗ ਦੀ, ਉਹ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਜਾਣ ਲਈਏ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਸਾਡੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦਾ ਪੱਧਰ ਕੀ ਆ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਸਾਨੂੰ ਇਜ਼ਾਫਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਤਾਂ ਇਹ ਬੈਲੈਂਸ ਆ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਛ ਤਜਰਬੇ ਨਾਲ ਆਉਂਦਾ, ਕੁਛ ਬੈਲੈਂਸ ਆ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਜਰਬੇ ਨਾਲ ਆਉਂਦਾ, ਕੁਛ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੈਲੈਂਸ ਆ ਉਹ ਇਸ ਗੱਲ ਨਾਲ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਇੰਟਰੈਕਟ ਕਰਦੇ ਆ। ਬਹੁਤੇ ਵਾਰੀ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਸਮੱਸਿਆ ਬਣ ਗਈ ਕਿ ਕਲਾਸਰੂਮ ਟੀਚਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਕਰੋਨਾ ਕਾਲ ਦੀ ਟੀਚਿੰਗ ਸੀਗੀ ਆਨਲਾਈਨ ਟੀਚਿੰਗ, ਕਿ ਟੀਚਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਬੋਲਤਾ, ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਦੇ ਕੋਈ ਸਮਝ ਆਇਆ ਨਾ ਆਇਆ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਫਿਕਰਮੰਦ ਨਹੀਂ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਸਿੱਟੇ ਵਜੋਂ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਤੱਕ ਪੁੱਜਿਆ ਕੀ, ਇਹ ਫੀਡਬੈਕ ਲੈਣੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ।
तो जिथे एक विद्यार्थी हैगा उहदे विच वाधा करना है, पर वह टर्मां वह गल्लां नहीं करनियां कि जिहड़ियां विद्यार्थी दे समझ च ना आउण। निश्चय ही टीचिंग बारे एक नवा ही समस्या भी हुंदी है कि टीचिंग है जिहड़ी ये विज्ञान है जां कला है। ये असल दे विच इह कि विज्ञान आ जो कुछ तुसीं पढ़िया है, तो कला यह है कि जो तुसीं क्लासरूम दे विच जाके वरतौणी है। हाल की घड़ी जिनी देर AI आर्टिफिशियल इंटैलीजेंस इन्ना उत्तों की नहीं पैंदा कि सारे टीचर्स नूं रिप्लेस कर दे, क्योंकि मैं एक रिफ्रैशर कोर्स दे विच कह दिता कि भी जिहड़े अज टीचर हजे एक साल जां दो साल हो गए जिन्हां नूं टीचिंग विच आया नूं, मैनूं लगता है कि अज तो 15 सालां बाद टीचिंग की कोई लोड़ नहीं रहेगी। तो बंदे कुछ अदास भी हो, निराश भी हो, तो कुछ मैं कुछ लोगों ने कहा कि ऐ किवें होजूगा, तो मैं उन्होंने कहा कि उवें होजूगा जिवें अज तो 20 साल पहला जो ये कहिंदे सीगे कि भाई तुहाडियां बैंकां दे विच अपने आप पैसे वंडन वाला ATM लग जूगा, तो ऐ मशीन च तुसीं पैसे पाया करोगे तो बाहर निकलोगे, लोग कहिंदे ऐ किवें, ऐ तो डक्के ही मारी जाया करनगे, ऐ तो लोग ऐं कर दिया करनगे, लोग ऐं कर दिया करनगे, वो ATM मशीनां चली जांदियां। ऐं लगता हैगा कि कुछ साल पहले तक यह हुंदा सीगा कि भई जदों असीं जिस पीढ़ी के बंदे हाँ कि ऐ कमाउण वाले फोन हुंदे सीगे, तो ऐ लगता सीगा कि कहो जिहे फोन आया कि जिहड़े तार की लोड़ ही नहीं, तो ऐ लगता भी ऐ किवें हो सकता है। हो गया सचमुच ये आ कि जिहड़ी टीचर नाम दा जीव आ इहदी उम्र बड़ी थोड़ी है धरती ते, ये सच्ची गल है। आपां नूं खासा सानू ना इहदे बारे अपना आप अपडेट रखना पैना टीचर्स नूं, तां ही टीचर, मैं जिहड़ी खोज की गल कर रहा, खोज ही बचूगा टीचर नहीं बचूगा, जिहड़ा सिर्फ नॉलेज डिसेमीनेट करूगा ये काम तुहाडा बड़ी जल्दी ही सांभ लेना हैगा वड्डियां कंपनियां ने, जो तुहाडे तो बैटर हर मटीरियल हर रूप दे विच आडियो भी वीडियो भी फिर प्रिंट भी प्रिंट भाव डिजिटल प्रिंट रूप विच भी ग्राफ भी उन्होंने सारा दे देना है, वो बड़ी छेती आ जाना वो सारा कुछ, स्कूल लैवल से तो लगभग काम शुरू हो गया है, आहा किडजी कुड़जी वाले ने सारा कुछ कर देना है, बड़ा थोड़ा टाइम आ, खुद ही बच्चा बनूगा। तुहाडा की सीगा माड़ा जिहा हिंट दे। अच्छा देखो गल एक तो यह कह जाता कि भी जिहड़ा प्रोफेसर आ जिहड़ा प्रोफेसर तुहानूं पता ना कि यह जिहड़ी साडी टर्मिनोलॉजी है ना लैक्चर रीडर ते प्रोफेसर दी, हुण तां असिस्टेंट प्रोफेसर ते एसोसीएट प्रोफेसर ते प्रोफेसर कहिंदे आ, इह साडी नहीं गी इह कैथोलिक चर्च चो आई भी आ, ये असल दे विच तां उहनां दी हैगी। उहदे विच इह सीगा कि लैक्चरर ओह कि जो पढ़े समझे ते फिर बोले, रीडर ओह जो पढ़े ते पढ़ के सिर्फ लैक्चरर नूं समझावे, प्रोफेसर बारे इह कहा जांदा सी कि जो ना पढ़े ना पढ़ावे प्रोफेस करे, प्रोफेस का भाव हों कि जो बंदे कि उन्हें इन्ना क पढ़ लिया इन्ना क पढ़ा लिया कि वह जो भी बोली जाता है वह कोई गलत गल बोल ही नहीं सकता गा, वो ट्रेनिंग ही इन्ने साल इन्ने की होती है, तो यह समझा जाता कि जो प्रोफेसर आ हर खेत्र के मार्गदर्शन करने गाइड बनते निगरान बनते वो योग आ, यह समझा जाता। इस बावजूद भी ये कि जोड़े बंद ने सारी उम्र नाटक पढ़िया पढ़ाया वह नाटक के वधेरे दस सकता है, जिहड़ा कविता दे विच पढ़िया पढ़ाया वह कविता दे विच ज़्यादा दस सकता है, पर यह नहीं हो सकता कि आपां किसे बंदे ते पाबंदी ला सकते हैं, कुछ बंदियां च प्रतिभा ही इन्नी हुंदी है, जे हुण पंजाबी दी धारण लईए तां संत सिंह सेखों जिहड़ा नावल भी लिखता सी लहु मिट्टी, कहानियां भी लिखता सी समाचार, नाटक भी लिखता सी मोया बंध ना सकिया, आलोचना भी करता सी साहित्यार्थ, सर्वकला समर्थ सी, कुछ टीचर अजिहे भी हो सकते कि जिहड़े हर फील्ड च गाइड कर सकते, पर कुछ टीचर अजिहे भी हुंदे कि जिहड़े कहिंदे कि ना भाई मैं तो सिर्फ नाटक ही पढ़िया नाटक ही पढ़ाया, मैं तो नाटक च ही खोज करा सकदा जां मैं तो सिर्फ वार्तक च ही खोज करा सकदा, तो यह उहदी कैपैसिटी भी हो सकती। रही गल कि जिहड़ी एजुकेशन दे विच जिहड़े बंदे एक बार नौकरी च आ जांदे आ चंगीआं पोजीशनां ते चले जांदे आ सत्ता
बन जाती है जिन्हों सत्ताधारियों का मठ कहा जाता है जिन्हों कहा जाता है कि वह फिर अपनी चलाते हैं। वैसे ये सारे खेत्र तुहानू की ख्याल आ कि भी सियासत दे विच जिहड़े बंदियां दे राज सत्ता ते काबज हो जांदे आ वो चाहे किसी समय अमरिंदर सिंह होवे चाहे प्रकाश सिंह बादल होवे ते चाहे हुण भगवंत मान होवे कि लगता नहीं कि वो कहिंदे कि जो साडे कोले सच आ होर किसी कोले सच नहीं ते असीं दूजियां नूं स्नब करना है। अमीर आदमी भी यही करता कि सारी दौलत मेरे कोल ही आ जाए, इन्हें अंबानी अडानी है ते टाटा बिरला ने इन्नी दौलत की करनी है, थोड़ी थोड़ी आपां दे दे। ज्ञान दे विच भी आई हाँ कि ज्ञान दे उत्ते कुंडली मार ली किने ज्ञान लैना किने नहीं लियाना, ये फिर कुछ बंदे निर्धारित करन लग पैंदे ते सैडेटिव प्लेयर भी लैन लग पैंदे कि दूजे बंदे की बेइज्जती करके नजारा लैन लग पैंदे लैंदे आ। उमन फितरत हैगी है इहदे तो तुसीं मतलब कि किवें, इह तो माड़ी गल आ पर लैंदे आ। कुछ चीजा है कि जिन्हों लिव विद इट ही होंगे कि जिस तरह सोसाइटी जो भ्रिष्टी जाती है तो आप समझिए कि थानेदार पटवारी तो रिश्वत लैणगे तो अध्यापक रिश्वत नहीं लैणगे, ये संभव नहीं होता। हाँ रिश्वत का रूप बदल जाता है कि कोई पैसे फट लैंदा है, कोई दारू की बोतल फट लैंदा है, कोई मेंटली हरासमेंट चो आनंद ले लैंदा है, सैक्सुअल हरासमेंट ईवन सैक्सुअल हरासमेंट भी। तो सोसाइटी की जिहड़ी डी जनरेशन हैगी है वो सारे पासे ही होंदी है और सच दे विच भी हैगी है। पर एक गल पक्की है कि जिहड़े रिसर्चर आपदे रिसर्च प्रति इमानदार ने ते लंबा समा आपदी रिसर्च ते लगे रहिंदे आ उन्हों का राह भी कोई नहीं रोक सकता। उसका कारण यह है कि जो सच है ना वो बड़ी देर नहीं लुकाया जा सकता, ज्यादा देर नहीं लुकाया जा सकता। टैंपरेरी किसी को हरासमेंट भी हो सकती है, टैंपरेरी किसी की खोज चोरी भी हो सकती है, टैंपरेरी यह भी हो सकता है कि कई बार जो नकल करने वाले आ वो ज्यादा वधिया नौकरियां लै जाते हैं, खोज जो मूल खोज करने वाले आ पिछे रह जाते हैं आपके होर लिंकों राही होर जगाड़ा राही ये हो जाता है। पर इस दे बावजूद यह समझ लेना कि खोज करन दा फायदा कोई नहीं जां खोज हमेशा ही रुलदी रहिंदी है अजिही गल नहीं है। घट्टो घट जिहड़ा मेरा तजर्बा वो कहिंदा है कि मेरे कोल इहो जिहियां धारना हैगियां कि जिथे जैनुअन बंदियां नूं ठीक बंदियां नूं हरास किया गया दबाया गया उन्होंने तंग किया गया पर इस दे बावजूद अखीर उन्हां दी बहुती हालतां दे विच जित ही हुंदी हैगी। जे जित नहीं होंगी तो कारण कित यह हों कि तुम खुद इन्ने ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाने तुम खुद इन्ने ज्यादा हरास हो के इन्ने ज्यादा थक जाने कि तुम खुद ही आपकी लड़ाई छड़ दें खुद ही गिव अप कर जाने। तो नैवर गिव अप लगे रहो लाजमी तौर पर कामयाबी मिलती है।